यू आर लाइव नाउ सर। Brijesh, you can start now. Yes. Good afternoon. Good afternoon to all of you. On the behalf of IFFI Ophthalmic Society, we are again here to present a session on the practice enhancement program. It's a series 4 program, and we are happy to share the program was in a good strength, and all the members are liking this program very much. First of all, I request to our president, sir, Vinod Rai, sir, please give us to welcome speech, and along with the say the meeting will start. नमस्कार, मैं डॉक्टर विनोद राय, मैं सारे स्पीकर्स को मैं धन्यवाद देता हूँ. आप लोग हैं आए और बहुत इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं जहाँ पे पेशेंट्स काउंसलिंग सेटिस्फेक्शन है और हाउ टू ये मेंटेन द डिजिटल रिकॉर्ड्स और साथ में प्रैक्टिस मैनेजमेंट पेशेंट सेटिस्फेक्शन बाय यूज ऑफ EMR सॉफ्टवेयर और प्रीमियम प्रैक्टिस मैनेजमेंट बहुत ही इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं. So we are going to learn everything about you people. Dr. Girish, please continue. Yeah, thank you, sir. Thank you so much. I just introduce our first speaker, Dr. Viren Jha from Indore. He did MBBS from Bhopal and MS from Jabalpur and did a fellowship from Arvind Eye Hospital, Coimbatore in the pediatric ophthalmology. He is being consultant in Chuvitram Netralaya. Right now, he is running your own center named the Indore India Eye Care Center. I welcome to Dr. Viren Jha on the behalf of UP Ophthalmic Society. Kindly Thank you. Proceed. Thank you, Girish. Right. I just stop my screen share and you can share your screen. Yeah, 1 minute. Yeah. Now you can see, na? Yes. Yes, yes. Dr. Thank Jha, you Girish, for kind introduction. And we and Girish both were, you know, together while our PG days. He is my junior and doing wonderful. So it is, I would like to thank UP Ophthalmic Society and Girish for making me part of this wonderful series of webinar on different topics. So today's topic assigned to me is, you know, patient satisfaction by use of EMR. So I would say more than patient satisfaction, it is a basically doctor which is more happy using EMR nowadays, because you can, you know, access your old patient, new patient, and you can see whatever detail you would like to see at that particular time. So just a minute. So EMR means electronic medical record system, where you can keep the record of your patients, and you can see whenever it is needed, and you can give the printed prescription to the patient. So basically we have, you know, two kind of EMR system working with us. One is online and other one is offline. So online means you can access that facility from any place, from any time. But offline, basically, it can be accessed only where you can, you know, reach to your server. And offline, it's more secure kind of system. So the hacking and, you know, your data is being shared by someone else is almost nil. So why EMR is important at present scenario and what is the benefit of EMR? It's basically improve the accessibility. You can access your patient depending on whether you are using online or offline, and it improves the accuracy, and record system is, you know, foolproof, and definitely you can give better facility to your patient seeing what you have prescribed at his previous visit and what is the you know, improvement in current visit. So majority of the time,
Yeah, most of the time patient comes directly without any previous record, and it is very difficult to prescribe, or you cannot recall what was prescribed and what is the condition. So if you are having EMR system with you, so you can see what was the prescription given to the patient, what was the condition, what was the status of vision, and what is the station of vision now, and what needs to be done. So definitely patient care improve with this kind of facility which is available with EMR. So I am using EMR basically almost similar to Leakey. There were two guys who were working for Leakey. They resigned from that Leakey system, and they started their own, and they came with the new software which is all similar to Leakey. And they are basically local person, so maintenance is also very easy. So once you open, like there are 7 or 8 station depending on your need. One like reception, then one ophthalmologist or two ophthalmologists are there. Then there are different window for optometrists. Then there is a different window for Mediclaim department, and different window for OT guys. So you can have, depending on your need, this much of this thing, accessibility, or you can say the station, how many station do you want for your particular center. So a different person will be given a different ID password, so they can access the limited. Suppose OT person is there, so he can access only the data related to OT. And if there is, he is an optometrist, so optometrist will be seeing only the work related to optometry, and the Mediclaim guy work related to Mediclaim. And you being an ophthalmologist can have the master key with you, and you can access each and everything whatever you want at your chamber only. And you can modify according to your need, and you can give command there only, so that you know whatever is further necessary they will do. So this is the moment patient enters to your center. So this is a OPD screen. The moment they reach to your reception guy, they will enter the name of the patient and their details, age, sex, and the place from where they are coming. Or he is a direct patient, or is there is a referral. So he can put the name of the person who has referred the patient. And then here we are seeing the forward. So they can forward the patient to the optometrist. So optometrist will get the this thing name visible on their screen, that this patient is waiting just outside. Or if patient wants to meet directly to the doctor, so the receptionist will refer the patient direct, forward the patient to the doctor directly, or the patient will go to the reception optometrist person. And this is the receipt which we can give to the patient, whether we have received the cash, or whether this is a UPI and the amount written and the name of your center and the, so this kind of printed receipt you can give to the patient. If there is any call coming to the reception desk, they can schedule the appointment, and you can see how many particular appointment you are having on that particular day in your chamber itself, if it is being fixed with the reception guy on that particular EMR. And this is the optometry work platform, where the optometrist will see this much area of this much only he will be seen, and he will be entitled to do his work on this platform only, and he cannot access anything other than his job. He cannot access the OT platform or a doctor platform. So here there is a complaint which is all already existing in the master. He can select the complaint, and same time he can, you know, take the vision best corrected and uncorrected, and prescribe the prescription. So whatever the prescription he will be writing on that particular this thing format, you can alter that format according to your convenience. If you want that prescription
is not correct, you can alter itself after seeing a patient that, okay, I want to undercorrect, overcorrect, or optimally correct, or whatever correction is being given by optometrist is not correct. So you can change at your desk only. You don't need to go to the different place, or you don't need to instruct to the optometrist. So you can have the visibility of this optometrist workup because you are having a master key with you. So you can access all the station. And you can, you know, sync all your machine with the platform, whether it is an IL master, whether it is an AutoRef, or whether it is any other machine which you want to sync with your EMR, so that you can have the view of that AutoRef reading or IL master reading directly in your EMR system only, in your chamber only. So it is a very good this thing facility. Sometimes you ask the optometrist you that just punch that slip, which is not required after having the EMR system with you. And this is the master where you can, you know, feed all your information which is being prescribed more oftenly, and you can make a template of your this thing. There is a one template master where you can put all the medicine which you are routinely using for your prescription, because sometimes we see that we are seeing 50 patients a day, 80 patients a day. It is a challenge to shift from handwritten prescription to the this thing EMR system. So you just make a template of each disease. You just need to select a disease and automatically it will be on your OPD prescription. You just need to select, suppose there is a, you know, fungal ulcer, you just need to select fungal ulcer, and all the medicine will be displayed on your OPD slip. You just need to put it at template master before you start prescribing. So it makes lot of time, it you know, saves lot of time, and you becomes very fast with the OPD prescription and disposal of the patient. So this is a master, and this is a charges master, how much charge you are taking for different kind of procedure, which you can already feed before you start using EMR. And if there is any change, you can alter. This is a complaint master, most commonly which kind of complaint we are seeing. So you can already, you know, put those complaints in this segment, and you can just select the optometrist headache or whatever is the frequent complaint is there. If you want to write some new complaint, you can write then and there only. Don't need to, you know, bother about that. And this is a city master. You can have a, you know, name of the city already, so you don't need to type every time patient visit to you. You just select which city he is coming from or she is coming from. This is a ophthalmologist platform. Once on the left side, patient waiting for you will be seen. On the right side, you will, you know, transfer the patient which have entered to your chamber. So from left side to right side, whatever the number of the patient you are seeing, that is already been seen. So you can have a customization also. Like in my place, I have asked the provider, you just you know, change the color of the departed patient, because all are seeing blue. So sometimes it is very tough to search that patient, particularly if you are seeing a lot many patients sitting outside in your waiting area. So it is, suppose baby Afia was seen and Afia was advised refraction, and now Afia is coming to you after you have seen 4 or 5 patients. So sometimes it is a tough job to search where Afia is. So it is very easy. Once you have departed the patient, change the color of that segment only. So in my OPD, it automatically it becomes green when the patient has gone out of your chamber, means the patient is departed. So it is very easy to, you know, pick the patient again after dilatation. And this is an ophthalmologist workup. You can customize your everything. If you want any kind of change, you can ask the provider to change. I don't want this kind of information. I don't want, I want something else. So he will do it for you. So it is basically not original one. I have one customized platform as well, where anterior segment and posterior segment option is there. If I don't want to fill anything, I just click anterior segment NAD, posterior segment NAD.
And you know, sometimes patient comes with simple, no specific complaints, so you don't want to fill and waste your time, you know, putting all the normal. You just click anterior segment NAD and posterior segment NAD and prescribe your this thing, drops which you are already want or whatever there in your template. You have made a dry eye template, so you just select a dry eye template. Already all your prescription for dry eye will be printed on your OPD slip. This is like medicine template. You just left side top, there is a template name. This is acute DC. In case of acute DC, what you would like to prescribe, what you prescribe. So this is already there. You just need to go to the template and just select acute DC. Everything will be printed on your OPD, this thing, prescription. This is a OPD prescription of one patient. So on the top, there is a registration detail. Then comes to vision. Then there is a NCT finding also there, which is missing. I have not printed here, but you can have a NCT or a Goldman this thing finding. Then right eye, left eye, what is corrected and what number you have prescribed, and anything if you want to make any comment on that glass prescription area. On at the end, anterior segment NAD, posterior segment NAD, I have told already. And lens, there is a some kind of haze. So I have mentioned on the left eye, there is a some haze. And what investigation you are prescribing the patient, that will be displayed on your printed on OPD slip. And what investigation and what advice and what surgery you have advised. So all necessary information will be you know, come and printed with a single click. So it makes your life very easy, and you can access at any time again in future, and you can see what we have advised and why he have come here again, and whether he has undergone surgery or not. That all the this thing information related to that particular patient you can access. And this is a surgical status. Suppose you want to ask that patient go and get your booking done. So the person who is sitting in the reception, he will fill the booking date of the surgery and the surgical status, whether it was operated or unoperated, and surgeon who is going to operate. It is not mandatory. You can just, if it is a single surgeon center, so you don't need to put the name of the surgeon. You just put the booking date and date of the surgery and the name of the patient. So on that particular day, when you reach your OPD, you don't need to ask ki aaj kitne case hai, kal kitne case hai. You by yourself only, you can just click surgical status, and you can have an idea that how many OT you are having for that particular day. So, and this is IPD registration, that IPD, those who are with the OT, they will fill this form. Name of the patient, age of the patient, all thing will be seen. They just need to select the patient. And if the patient has paid any advance, you can give the receipt to the patient. Yes, I have paid some kind of advance, and then my OT is scheduled on that particular day. You can give an advance receipt. And this is all the necessary check, which you can, check before taking the patient for OT. Name of the patient, blood sugar level, then any investigation you have advised, and any past history, any surgical history, that all you can see at your chamber only. You don't need to ask the patient. This is all other detail related to lens. And this is a discharge summary. The registration is already the name of the patient, the surgery, what surgery he has undergone or she has undergone, and the diagnosis and procedure, then the finding on that particular post-op day, and what lens. This is a cataract discharge summary, so lens sticker and everything is printed there, and you just hand out to the patient. The patient can have a clear idea after going through this a page, that what lens being used, and what is the procedure, and what is the name of the surgeon. At the end of the day, you can have the printout of how many patient, new patient or review patient or follow-up patient you have seen on that particular day, how many patient, number of patient, who are coming from which place,
and how many patients are revisiting you again, and the collection of that particular day. So all the summary of OPD you can have with your printout at your desk only. You ask that reception guy, I need a OPD print. So he will provide you with this print. And this is the detail of that particular, at the end, you can have the same summary of how many surgery you have performed, and if their lens is being implanted, so what was the lens involved in that particular surgery. So all the needful information you can have with the OPD printout and the surgical printout. And you can give the final bill to the patient, which is required nowadays. With this format, you can give bill to the patient, which he can put for reimbursement. And if you are, you know, operating on a cashless patient, you can send these bills to concerned TPA department. And this is very much accepted. So I think this is all about EMR, and anything else, if anyone wants to add regarding EMR, they are most welcome. And if I am ready to, you know, any kind of question, or I am ready to hear any addition also. Thank you. Thank you. Thank you, Dr. Jha. Such a nice presentation. And any... Dr. Jha, can I ask you some question, please? Jee, sir. Please. एक तो आपने दो चीजें कही कि एक तो ऑनलाइन होता है, एक ऑफलाइन होता है. अनशेयर कर, अनशेयर. जी सर. हाँ जी. देन इज इट यू आर टेलिंग अबाउट द टू काइंड्स ऑफ ईएमआर, ऑनलाइन एंड ऑफलाइन? यस सर. तो विच डू यू प्रिफर, ऑनलाइन और ऑफलाइन? सर अर्लियर आई वॉज यूजिंग ऑनलाइन ऑल्सो, नाउ आई हैव शिफ्टेड टू ऑफलाइन. Online, why? With the chance of hacking or your data is being shared with other practitioners also there. So yes. we don't want that kind of anything happen with us. So I have shifted to offline. Okay. Because the only most of the people they are coming in the market, they are putting this kind of software online only. No, sir. Offline software is also available. You need to pay more for offline, but it is more secure, I would say, because it is your data is with your server, which you can only reach there. No one else can reach to that server. So you need to buy a server. Yes. Doctor, please unshare. Offline will cost how much? See, what I am using, I have paid for this whole system is somewhere around 1.25 lakh. Okay. And they cost some AMC 10,000, 15,000, whatever you can negotiate with them. Okay. Thank you so much. Thank you, sir. Brijendra? Yes, sir. It was a wonderful presentation. Tumne bahut hi acche se everything you have detailed out very nicely. I would like to add two things for the juniors. People have an impression ki hum haath se achha likh lete hain aur jaldi ho jata kaam, and it is very fast and we don't have any hassle. But as Brijendra said, please go for a EMR. It always is safe in your computer. And moreover, at the end of 6 months or six on a year, you can just back up the data. Any chance the patient has any misinformation or has got any malintent, only this data can save you. Your handwritten prescriptions can be malified, can be lost, can be misplaced, but this data is going to stay and it will save you, and it will be what you have said, what you have documented stays with you. So sir, this is my request, that all juniors listening to this should follow Bijendra's advice, that they should go for an EMR because it saves their life. This is one thing. More, second thing, it is much, much faster as you become, in the beginning you feel that it is a little hasslesome, but as you proceed in just 1 or 2 months, you become so user-friendly that it is very, very life-saving, very, very friendly, very, very fast, and it increases the efficiency of your performance. Thank you. Yeah.
बिल्कुल बिल्कुल सही है, एग्री बॉस। और जहाँ तक मेरा पर्सनल सोचना है, ये एक अन सॉल्व डिबेट है कि डाटा जो हमारा वो ऑफलाइन में सेव है और ऑनलाइन में सेव नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि जो डाटा यदि हमारा कहीं जाना है तो वो ऑफलाइन में भी हमारे सर्वर के मेंटेनेंस के लिए आते हैं, तो वो भी डाटा ले जा सकते हैं। जबकि बट अब उसके देखो उसके चांसेस चांसेस बहुत कम कम है ग्रिजेस, है ना, क्योंकि आप हर को है सर्वर एक्सेस करने नहीं दोगे, है ना, और जी। कहीं डेटा गया तो आपको पता है कि कौन एक्सेस कर रहा है, थोड़ा मोड़ा चूक हो सकता है, बट द योर डाटा बीइंग शेयर्ड इज डेफिनेटली वेरी चांसेस वेरी हाई व्हेन यू आर यूजिंग ऑनलाइन। अभी जैसे प्रैक्टो है ना, प्रैक्टो भी आपको ऑनलाइन ईएमआर प्रोवाइड वो कराता है, तो ठीक ब्रजेंद्र है, डाटा बेच देते हैं, दे कैन सेल द बेच डाटा देते हैं उनको। हाँ उनके तो और जैसा सर आपने बोला थ्रू। कि इवन आई वॉज हैविंग डायलेमा कि हाउ टू शिफ्ट फ्रॉम मैनुअल प्रिस्क्रिप्शन टू द प्रिंटेड वन, एंड यस आई थॉट कि मेरी ओपीडी भी थोड़ी ठीक ठाक है, सो आई वॉन्ट बी एबल टू यू नो कोप टू कोप अप विद दिस दिस फॉर्मेट। बट आई टेल यू, इफ नाउ डेज इफ आई गो टू ओपीडी एंड समवन सेज कि देर इज समथिंग यू नो रॉन्ग विद द ईएमआर सिस्टम एंड आई नीड टू डू मैनुअली, मुझे बुखार उसी समय आ जाता है कि ये कैसे होगा मुझे, क्योंकि एग्जैक्टली आई हैव मेड अ शॉर्ट टेम्पलेट ऑफ एवरीथिंग विच आई एम प्रिस्क्राइबिंग, सो आई जस्ट नीड टू सेलेक्ट एंड एवरीथिंग इज देयर ऑन योर पेपर एंड यस इट इज अ वेरी यू नो नीट एंड क्लीन एंड पेशेंट फील्स गुड अबाउट योर सेंटर, या यस कि आप अपडेटेड हैं। आजकल के मैक्सिमम के जो जो जो, जो रिलेटिव्स हैं बच्चे हैं, दे आर अब्रॉड और दे आर यू नो गाइडिंग देयर पेरेंट्स, सो व्हेन दे गेट दिस काइंड ऑफ प्रिंटेड प्रिस्क्रिप्शन दे फील वेरी हैप्पी एंड दे थिंक दैट यस आवर सेंटर इज डेफिनेटली यू नो काइंड ऑफ कॉर्पोरेट अपडेटेड काइंड ऑफ अपडेटेड सेंटर। यस यस सो यू कैन ओनली यू नो मेक योर मार्केट इमेज बाय गिविंग दिस थिंग साइंटिफिकली प्रिंटेड फॉर प्रिस्क्रिप्शन। वंडरफुल, थैंक थैंक यू डॉक्टर झा, प्लीज स्टॉप योर यू शेयरिंग स्क्रीन शेयरिंग। शेयर। नाउ आई कॉल टू डॉक्टर जितेंद्र भाई सर, ही इज अ रेनाउंड ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट एंड ही विल स्पीक ऑन द प्रैक्टिस मैनेजमेंट। ब्रीफ इंट्रोडक्शन ऑफ जितेंद्र भाई सर, ही इज अ ग्रेजुएट फ्रॉम कानपुर एंड पोस्ट ग्रेजुएट फ्रॉम आगरा। ही डिड अ फेलोशिप फ्रॉम न्यूरो ऑप्थेल्मोलॉजी इन क्लैंटन हॉस्पिटल यूके। He has been a neuro ophthalmologist consultant as a neuro ophthalmologist department in SGPGI Lucknow for 3 years. Now he practicing in Lucknow with a Green Medical Center. And I welcome to Vahi sir. थैंक यू ग्रिजेश, थैंक यू सो मच। Right कैन आई sir. शेयर माई स्क्रीन नाउ? Yeah sir. एम आई नाउ विजिबल सर? Yes sir. Visible. ओके, ओ सो थैंक यू ग्रिजेश एंड थैंक यू यूपीएसएस, थैंक यू डॉक्टर विनोद एंड द एंटायर टीम। दिस इज अ वंडरफुल वंडरफुल एफर्ट्स, और ग्रिजेश हमेशा से इसमें आगे रहा है एंड आई रियली आई लव हिम फ्रॉम हार्ट, बिकॉज वो थैंक मेरे यू पीछे लग जाता है एंड देन द थिंग्स कम आउट सो ब्यूटिफुली। थैंक यू ग्रिजेश वंस अगेन द एंटायर टीम। टुडे थैंक यू सो मच सर। टुडे माय टॉपिक इज मास्टरिंग द आर्ट ऑफ प्रैक्टिस मैनेजमेंट। अब ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि मैं चाहता हूं कि हर एस्पायरिंग ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट और यंग ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट उनके लिए बहुत जरूरी, बहुत ज्यादा जरूरी है कि हाउ टू गो अबाउट इट। सो सीइंग दिस, दिस इज माई हॉस्पिटल, आई एम प्रैक्टिसिंग इन लखनऊ एंड आई हैव माई हॉस्पिटल बाय द नेम ऑफ ग्रीन्स मेडिकल सेंटर। सो व्हेन आई से कि हमें प्रैक्टिस मैनेजमेंट पे क्या ध्यान देना है फॉर द यंग पीपल, तो ये एक आर्ट है दिस। नाउ आप वो पुराना जमाना नहीं है, दैट गॉन आर द डेज कि आप यू कैन जस्ट बाय वन अपा चेयर एंड वन स्लिट लैम्प एंड वन टॉर्च एंड यू कैन स्टार्ट द प्रैक्टिस। नो, गॉन आर द डेज, अब वो चीज नहीं हो पाएगी। एंड मोर ओवर एज वी आर नाउ इन टू ईयर 2024 एंड सीइंग द यस्टर ईयर्स, यू हैव टू अपडेट, यू हैव टू ग्रो, यू हैव टू बिकम समवन टू जस्ट केटर द नीड्स ऑफ द प्रेजेंट जनरेशन। सो दैट इज एन आर्ट एंड माई दिस प्रेजेंटेशन विल हेल्प यू अ लिटल वेन वी गो फॉरवर्ड। नाउ यू हैव टू अंडरस्टैंड डियर दैट अप वी हैव टू अटेन अ पेशेंट सेंट्रिक अप्रोच। वॉट डू यू मीन बाई दिस? अगर आपको सक्सेसफुल होना है तो आपको समझना पड़ेगा कि पेशेंट की प्रायोरिटी क्या है और उसका सेटिस्फैक्शन कैसे मिल सकता है। एंड फॉर दैट यू हैव टू हैव अ सीमलेस एक्सपीरियंस राइट फ्रॉम द टाइम ऑफ अपॉइंटमेंट, जैसे पेशेंट को हम अपने रिसेप्शन पे अपॉइंटमेंट देते हैं या हम उसको वहां पे मिलते हैं,
And till the patient goes out from the hospital, being detailed about the post-operative care or being detailed about the post-OPD care, वो पूरा जो experience है वो seamless होना चाहिए और बहुत satisfactory होना चाहिए. And you have to understand, reception is the mirror, the face mirror of your hospital. तो reception पे you cannot just keep any of the people sitting there. You cannot keep any of the people sitting just कि बस वो place को fill कर रहे हैं. They should be really people with good intelligence, good presentation and a good IQ so that किसी भी situation को handle करने के लिए they are really apt for. Now you have to understand what is the practical management. Now you have to understand that your practice is also a business model. You are an ophthalmologist, you have a hospital or a clinic, and you have incorporated staff. You are waiting for the patients, so because you are giving them services, and that is why once you are giving them services, then it is a type of a business model. So hamari strategy kya honi chahiye, that is very very crucial, aur uske liye it cannot be done single handedly. Gone are the days jab ek hi doctor hota tha, wahi cashier hota tha, wahi opd dekh raha tha, wahi ot mein anesthesia bhi deta hai, wahi apna patient ko operate bhi karta hai, aur wahi baad mein patient ko post operative samjha ke ek do logon ke sath bhej. No, it is not possible now. So you have to see ki aapka jo patient flow hai usko aap kaise optimize karenge. And दूसरी बात कि आपका स्टाफ इज हैंड इन ग्लव विद यू. आप क्या चाहते हैं, वॉट डू यू थिंक, दैट इज दैट इंस्ट्रक्शन फ्लोज थ्रू अ विंग टू योर स्टाफ. सो दैट पार्ट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. एंड अपार्ट फ्रॉम दैट यू हैव टू मैनेज द फाइनेंशियल हेल्थ ऑल्सो ऑफ योर प्रैक्टिस मैनेजमेंट. तो ये सारी बातों पर मैं ब्रीफली टच करूंगा. सो सबसे पहले मैं देखता हूं कि आप अकेले कुछ भी नहीं है अगर आपका स्टाफ आपके साथ नहीं है. और स्टाफ कैसा होना चाहिए, इट हैज टू बी एन डेडिकेटेड स्टाफ हु अंडरस्टैंड्स यू, एंड मोर ओवर इट हैज टू हैव एन सर्टेन अमाउंट ऑफ आईक्यू टू बिकम टू हैव एम्पैथी विद द पेशेंट. आपको एपैथी अलाउड नहीं, अब वो जमाना नहीं रहा कि किसी पेशेंट से कैसे भी बात कर ली. यू हैव टू हैव एम्पैथी, यू हैव टू हैव सिंपैथी विद द पेशेंट. पेशेंट दुख में, पेशेंट ग्रीफ में, पेशेंट परेशान होकर हमारे पास आया है, एंड पेशेंट इज इन डिस्ट्रेस, और उस डिस्ट्रेस की कंडीशन में और खुशी की कंडीशन में फर्क होता है. तो हमें जो हैंडल करना है वो डिस्ट्रेस को हैंडल करना है, तो उसके लिए हमें कंपैशनेट होना पड़ेगा. तो हम तो अंदर चैम्बर में बैठे हुए हैं, लेकिन उसके पहले वो रिसेप्शन में मिलके आया है, फिर बाहर स्टाफ से मिल रहा है, फिर वो ऑप्टोमेट्रिस्ट से मिल रहा है. दैट एंटायर टीम हैज टू बी ट्रेन्ड टू बिकम कंपैशनेट, टू बिकम सिंपैथेटिक, टू बिकम टू हैव सम एम्पैथी विद द पेशेंट, और उसके लिए आपको ट्रेन करना पड़ेगा. और दूसरी बात कि यू शुड हैव सम ट्रेनिंग प्रोग्राम्स फॉर द स्टाफ एट अ रेगुलर इंटरवल. अगर आपने एक बार सोचा कि आप अपने चैम्बर में बैठे हैं, यू डजंट नो हाउ द थिंग्स आर गोइंग आउटसाइड, सो यू हैव टू टीच देम व्हाट यू वांट इन योर हॉस्पिटल. आप अपने पेशेंट्स को कैसे ट्रीट करना चाहते हैं अपने स्टाफ के थ्रू, सो यू हैव टू ट्रेन देम एट रेगुलर इंटरवल्स. एंड देर आर मेनी कंपनीज विच डू हेल्प यू टू गिव अ स्मॉल स्मॉल ट्रेनिंग प्रोग्राम्स फॉर डीलिंग विद पेशेंट इवेल्युएशन, what culture you want to flow, and as well as how to deal with the patient. When I say this is a staff training and staff management and staff empathy is one part, then having the latest cutting technology is another important aspect of your practice management. You should have a cutting edge technology, and you should have a step ahead from the other competitors. Agar aapko streamline operations rakhne hain, so uske liye jaise Vijender ne kaha tha, इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड, जिसको मैं भी बहुत इंपॉर्टेंस देता हूं, इज ऑफ प्राइम इंपॉर्टेंस बिकॉज इट मैनेजेस द थिंग्स एंड इट कीप्स द थिंग्स सिस्टमैटिकली इन योर चैम्बर. एंड हैविंग दिस डिजिटल रिकॉर्ड, देन यू शुड हैव गुड डायग्नोस्टिक टूल्स, और वो डायग्नोस्टिक टूल्स से पीछे मत हटिए, पैसे को जमा करिए, समय समय से धीरे धीरे आगे बढ़िए, बट वो डायग्नोस्टिक टूल्स हमें लेने पड़ेंगे बिकॉज ऑप्थल्मोलॉजी इज नॉट अ टॉर्च और अ स्ट्रीट लैम्प बिजनेस. यू हैव टू हैव डायग्नोस्टिक टूल्स. And then major this cutting-edge technology plays a very pivotal role in modern ophthalmology practices. Then the third thing is the financial management. Now you should have a very sound financial management to sustain growth. आप ध्यान रखिए, एक हर से सबसे आसान काम लगता है कि हम लोन ले लें एंड लोन लेके ग्रो कर लें, पर यह भी याद रखिए कि जो लोन लिया है उसको पे ऑफ भी करना पड़ेगा.
और जब वो पे ऑफ करना पड़ेगा तो ऐसे नहीं पे ऑफ करना पड़ेगा, दैट विल बी विद इंटरेस्ट. तो वो स्ट्रैटेजी, वो प्लानिंग बहुत पहले से होनी चाहिए कि हमारी औकात क्या है, कितने पैर फैलाने हैं, कितना लोन लेना है और उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, कैसे हम उसको वापस करेंगे, वो सारी प्लानिंग पहले हो जानी चाहिए. एक बहुत खूबसूरत सा एक एक बिल्डिंग नजर आती है जिसके अंदर हम चले जाते हैं, पर उस बिल्डिंग के बनने से पहले बहुत मेहनत होती है, उसकी उसकी नींव खुदने से लेके उसके आर्किटेक्चरल प्लानिंग से लेके उसके इंटीरियर से लेके बहुत मेहनत, तब जाके वो खूबसूरत बिल्डिंग बनती है. सिमिलरली योर फाइनेंशियल मैनेजमेंट इज अ बिग बिग इंपॉर्टेंट क्रक्स इन द प्रैक्टिस. यू हैव टू अंडरस्टैंड कि आप फाइनेंशियल मैनेजमेंट कैसे करेंगे, किससे पैसा लेंगे, कितना पैसा लेंगे, क्योंकि वो पैसा लौटाना भी है. एंड मोर ओवर यूज जस्टिफाइबली द मनी, कीपिंग सम मनी एज अ बैकअप. पूरा पूरा पैसा हमेशा खर्च कर दिया और कोई बैकअप नहीं रखा तो बाद में हम दिक्कत में पड़ सकते हैं. सो फाइनेंशियल मैनेजमेंट के लिए अगर ना हो सके तो किसी कुलीग की, किसी सीनियर की राय जरूर ले लीजिए कि कैसे हमको आगे बढ़ना है. देन आफ्टर सेटिंग ऑल दिस थिंग्स यू हैव टू वेट फॉर द पेशेंट टू कम इन. साहब ने बढ़िया हॉस्पिटल बना लिया, कटिंग एज टेक्नोलॉजी रख ली, अच्छा स्टाफ रख लिया, पर चलेगा कैसे जब तक फुटफॉल नहीं होगा, पेशेंट नहीं आएंगे. और पेशेंट आएंगे कैसे, आजकल हर आदमी बहुत ज्यादा समझदार हो गया, एवरीबॉडी इज ग्रोइंग ट्रेमेंडसली एंड दे आर यूजिंग द लेटेस्ट टेक्नोलॉजी दैट इज नोन एज मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज. एंड मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज कैसे होगी, जबकि ऑडियंस इज वाइड वाइडली इन्फॉर्म्ड, द ऑडियंस नोज वेयर यू आर, हु यू आर, व्हाट यू आर डूइंग एंड इन व्हाट वे यू आर प्रोग्रेसिंग. और उसके लिए हमें जरूरत पड़ेगी डिजिटल मार्केटिंग की. अब मैं हमेशा से मानता हूं, मेरे सीनियर्स ने मुझे सिखाया था, वर्ड ऑफ माउथ इज द बेस्ट. आई डू एग्री विद इट. वर्ड ऑफ माउथ हमेशा रहेगा, था, है और रहेगा, और वो ग्रेजुअली इयर्स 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 में डेवलप होगा. लेकिन आपकी प्रेजेंस को बताने के लिए, आप कहां हैं, क्या कर रहे हैं, कैसे ग्रो कर रहे हैं, डिजिटल मार्केटिंग का, सोशल मीडिया का सहारा लेना पड़ेगा. एंड दिस कैन नॉट बी डन ऑल अलोन. यू हैव टू टेक द हेल्प ऑफ एन एक्सपर्ट विच इज अवेलेबल विद मिनिमल एक्सपेंडिचर ऑफ से अराउंड 10,000 or 12,000. और आप उनसे अपना अपना वेब पेज बना सकते हैं, फेसबुक पेज बना सकते हैं, इंस्टाग्राम बना सकते हैं, वेब डिजिटल पेज बना सकते हैं. पेशेंट को पहुंचने के लिए आपके पास किस नंबर पे कॉल करना है, कैसे उसका ऑटो रिप्लाई होगा, ये सब कुछ कर सकते हैं एट अ वेरी लो कॉस्ट, बिकॉज नाउ इट इज कॉमन एंड यू हैव टू गो फॉर इट. सिर्फ वो जमाना चला गया कि अखबार में इश्तिहार दे दिया, मैगजीन में छपवा दिया और वो लोगों को पर्चे बंटवा दिए, उससे कुछ नहीं होने वाला है. द सिस्टम हैज चेंज एंड यू हैव टू चेंज योर सेल्फ ऑल्सो. एंड एंड द लास्ट आई वुड से कि इन सब चीजों के साथ साथ आपको खुद को अपग्रेड होना बहुत जरूरी है. आपको ये सिर्फ एक जो आपने MS करके सीख लिया और जो आप रोज काम कर रहे हैं उससे काम नहीं चलने वाला है. आपको भी अपने आप को रेगुलर कॉन्फ्रेंसेस में जाना है, रेगुलर पढ़ना है, रेगुलर इंटरेक्ट करना है, एम्पैथी शो करनी है, और सबसे इंपॉर्टेंट अपने सीनियर्स के साथ बहुत एमिकेबल माहौल बना के रखिए. सीनियर्स ही वही हैं, शुरू से हमेशा से मेडिकल साइंस का क्रक्स रहा है कि जो हमसे 4 साल सीनियर हैं, 2 साल सीनियर हैं, वो हमें 2 झापड़ भी मारें पर उनके झापड़ में भी प्यार होता है. वो सीनियर्स होते हैं ना, वो गले से लगाते हैं. आप भी कभी भी प्रॉब्लम फंस जाएं, जस्ट गो टू द सीनियर. मैंने कभी नहीं देखा कि मैंने किसी को रिंग किया हो किसी केस के बारे में, किसी प्रॉब्लम, और किसी ने मेरे को साथ ना दिया हो, जवाब ना दिया हो. तो वो रिलेशंस आपको बनाने पड़ेंगे. सो मास्टरिंग द प्रैक्टिसिंग मैनेजमेंट इज अ क्रिटिकल एस्पेक्ट ऑफ सक्सेसफुल ऑप्थल्मोलॉजी प्रैक्टिस. यू हैव टू ग्रो स्लोली, स्टेप बाय स्टेप. इट इज नॉट अ वन डे लीप. अगर वन डे लीप होगी तो गिरेंगे भी जरूर. सो प्रायोरिटाइजिंग द पेशेंट केयर, हैविंग अ वेरी गुड इनकॉर्पोरेशन ऑफ टेक्नोलॉजी, इंप्लीमेंटिंग वेरी गुड साउंड बिजनेस स्ट्रेटजीज, very sound business strategies, and this can make an aspiring ophthalmologist to have a thriving and a sustainable practice. Thank you so much. Thanks a lot. I would welcome the questions if they are. Dr. Vahi, I have one question with you only. Please. आपने marketing पे बहुत focus किया और reception पे focus किया. जी. Basically, जो मैं महसूस करता हूँ कि is there any proportion or percentage regarding the male and female, workers in the hospital or in your society, in your clinic? जी सर, बिल्कुल सर. जो हॉस्पिटल में ना दो तरह के काम होते हैं, एक तो हमें जो हमें अपने हॉस्पिटल का इंटीरियर सेटअप है उसको अगर हमको मेंटेन करना है, रिसेप्शन को मेंटेन करना है, तो उस जगह पे फीमेल्स आर डेफिनेटली डूइंग वेरी गुड जॉब. वो बहुत अच्छे प्रेजेंटेबल होती है. अगर उनका IQ अच्छा हो तो वो काम बहुत अच्छा हो जाता है. एंड
मोर ओवर कभी कभी सर ऐसी अननोन सिचुएशन आती है जब पेशेंट का जब बिहेवियर होता है बहुत अग्रेसिव होता है, बहुत अग्रेसिव होता है, मतलब वो बिना बात के भी गर्म होने लगते हैं छोटी सी बातों पे कि मेरे को पहले भेज दिया, उनको पहले भेज दिया। शायद वहां पे हमारा एक हमको एक स्टाफ ऐसी लेडी रखनी चाहिए जो कि क्लिनिकल मैनेजर हो, जो कि इन सारी सिचुएशन को संभाले। वहां पे मैं लेडी करूंगा। कुछ काम ऐसे हैं सर जो बाहर के काम है जहां पे हमको बहुत सारी चीजों का समन्वय बनाना पड़ता है, चाहे वो टीपीए का हो, चाहे वो कोई सामान लाना हो, चाहे कोई इंजेक्शन आ रहा हो, उसका रिकॉर्ड, वहां पे मुझे मेल चाहिए। तो मुझे ये बैलेंस बना के रखना है। पर बस एक ही बात, मैं किसी को इसी एक ही बात ध्यान रखता हूं कि उस बंदे का आईक्यू क्या है। वो देखने में पढ़ा लिखा बहुत ज्यादा हो ना, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन उसका आईक्यू अच्छा होना चाहिए जो इंस्टेंटेनियसली सिचुएशन को संभाल ले। अच्छी सुंदर कन्या रख ली जिसका आईक्यू ही कम है, तो बेकार है सर, वो आपके लिए सरदर्द बन जाएगी, वो बिल्कुल आपके लिए सरदर्द बन जाएगी। In my opinion, what I personally feel, in an organization, there can be more female rather than the male. If you put more female in the organization, they work very hard and they do a lot of job for you, and they can stay longer than the male staff. Yeah, they are sincere. सबसे बड़ी बात ये होती है उनमें किसी प्रकार की कोई यूनियनबाजी नहीं होती, बिल्कुल सिंसियर होती है। They are quite sincere. Thank you so much, Dr. Bhai. You have given us such a wonderful talk and quite informative. Thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Thank you so much. With such a wonderful talk, now I request to call you Dr. Vinod Arora, sir, and he will speak on the premium practice management. A short and brief biodata of Dr. Arora. Dr. Arora is the director of Navjyoti Eye Hospital, Dehradun, and Wave LASIK Center, Dehradun. He is a past president for IIRSI and past president of North Zone of Ophthalmic Society. And right now, he is the president of UK Uttarakhand Ophthalmic Society. And he is a member managing committee of AIUS in two terms and published all over 30 papers in national and international journals, sub-editor in Himalaya Journal of Ophthalmology. He is a reviewer for Indian Journal of Ophthalmology and presented more than 700 papers, keynote address in various state, national, and international conferences. Won the National Best Award for DOS 2000 and awarded IIRSI Gold Medal in Chennai, awarded IJO Honor Award in pre-review article, and awarded a B.P. Kashyap Oriented Award by Jharkhand Ophthalmic Society, and awarded ISC KRS Excellence Award, Outstanding Contribution in Refractive Surgery, and he's the examiner of FAICO. So it is और बहुत सारी चीजें हैं सर के बारे में जो छूट भी गई हैं। I welcome to Arora sir to speak on the premium practice management. Thank you so much, Girish. Are my slides visible? Yes, sir. Yes, sir. Yeah. I think most of the topic has been already covered beautifully by Dr. Vahi, and I'll be adding just few points. Basically, if you talk of practice management, it's all about optimizing patient care and business efficiency. So you have to combine the two to get a premium practice. Just like any other business, we find success and failure stories in medical practice management as well. You see some of the hospitals, they are doing very well, and some hospital, in spite of all the best things, they are not performing well. And some of the chains, they are closing, some are flourishing. So there must be some difference between how they manage their practice. So if you talk of key components of premium practice management, I'm just talking about premium. I think this has been already highlighted that the staff training should be very, very important. You have to hire the well staff. That's the number one thing, because staff is the backbone of your hospital. So if you got a good staff, you'll get a good return. The importance of well-trained staff for patient satisfaction and efficient absorption, you require that your staff should be very, very well trained, especially your reception staff. They should be very good. They could have a good manners. They should talk nicely on phone also. They could have appointment, and they have to keep the cool also. As already been told that sometime unwanted situations occur at the reception. If they can manage that coolly, I think that's the best thing you can have. And second part that comes is the technology integration. So we have to adopt the cutting-edge technology for diagnosis, treatment, and record keeping. Then the patient experience,
enhancing the overall patient experience to build loyalty and to get a positive review from the patients. So what is the ABCD of a practice? A, there's the most important thing is availability. If the doctor is available, patient come there, they see the doctors, that's much thing. But if the doctors are not available on regular times, or they're taking too many leaves, or they're not care about their schedule, then it becomes difficult for patient. And the most of the loyal patient can be lost by this thing. So if you have to attend conferences, you have to attend social function, you have to take holidays, but manage them in a way that your patient should not suffer much. Second, I think behavior, it has been already told that your staff and yourself, both behavior should be good. It should be a professional approach. They should have telephone etiquettes also, because the first contact comes from the telephone. So if they cannot talk proper on the telephone, I think everything is gone there. Third comes the competence of a surgeon. So remember, your competence comes third. And how you can increase the competence? By reading journals, by online groups, by conference. Keep on updating, attend workshops. These are very, very important. You have to refresh your from time to time. Ophthalmology, like medicine, is a growing branch. And we are getting latest thing day by day. The treatment, what we used to after 20 years back, we are not doing anymore. So newer medicine, newer technology, you can get it from these places. And keep on reading. Devote some time to update maybe your journals or review, because a lot of things are available now online also. You can go to see surgeries, YouTube. These things you should keep on doing on a regular basis. There's no end to it. Last one is the delegation. You have to train your staff to do most of the things, because if you're doing everything yourself, that will limit your practice, that you can't do everything yourself, you have to delegate it. And the more you delegate, the more you can grow. This is a basic principle. You may be the best doctor, but you cannot see 500 patients in a day. You cannot operate 100 surgeries in a day. Then you have to delegate to your staff, to your doctors, and other paramedical staff also. So learn the art of that thing, that everything has to be shared, it has to be delegated. Now understand that you are both an entrepreneur and ophthalmologist. So you have to look for the business part also. It's not business in the conventional sense, that's what makes profit, but you have to run your organization in a profitable way. And you have to be an ophthalmologist keeping all the ethics with you. You need to have developed excellent skills before you start practicing. Avoid handling procedure you're not trained for. So most of the time we try to do everything ourselves. We are giving intravitreal injections. We are trying to do VR procedures, which we are not trained. So just see who's the best person to do it. Either hire him or take his services or refer him. If you can do it very well, that's okay. Do not sell yourself cheap. Again, this is a very important for premium practice. Don't say, sir, free mein checkup ho jayega, aapko 500 rupees discount mil jayega. These things ultimately harm your practice and makes it look like cheap. If you're doing too much of free thing, you'll get the patient who are looking for the cheaper things. You'll not get a premium patient there. And the most important, be ethical. There's no shortcut in practice. You have to wait some time and then you'll get a good result. If you're ethical, that will pay you in a long term. Don't look for the short term profits. Just avoid them. Now coming to your brand building. I think this is very important. Once you're running a hospital, don't build your name. This mistake I made a name of Vinod Arora, that's more popular than my hospital. So that's a wrong thing. Make your hospital branding. Because then it will be much easier for you to delegate, employ doctors, increase your volume. So you have to build the brand building. That's very, very important. You can take the help of press and TV. There you can have articles for public. You can sponsor some social activities. You can have interview on press and TV again. And you can efficiently use social media like Facebook, YouTube, Instagram. These are the platforms we are younger generation is looking for. And this gives you a lot of publicity. If you publish your work there, if you put some advices and care to the patient, how to take care of their eyes, what are the different diseases, that helps a lot. And your website should be very good. Now, younger generation, they are all tech savvy. They look for the website first. They see your reviews, then come to you. And you can develop your email. You can have an email campaign or SMS campaign or WhatsApp campaign. These are available, which can be done without any problem and not without any, a lot of expenses not there involved. Then in conferences, you can
talk to your local IMA. That's a give a good reputation to your local doctors, which can refer patient to you. And you can talk in doctor group. You can give a public type, like Lions Club, Rotary Club, or social clubs. There you can give type like talks like eye donation or taking care of your eyes. These things which can be commonly told there. Then school screening program is again a very, very important thing. You can see a lot of children which are suffering from eye, especially the refractive errors. They are not aware of it. So you'll get a good rapport there. If they come to your clinic and you just them give a refraction, better prescription, I think that gives a very, very good rapport. And whole game is building your rapport. That should be very, very good. Then PRO team may be there. I think PRO involvement has become now necessary if you want to grow. And they look for your social obligation, social media. They are better person to deal with this. You can hire a team for this thing, depending on the volume you're doing. Or I think it's not easy for yourself to do all the things. It's better to have a professional person to run these things. Then coming to the advertising, it's a lot controversial what we should advertise, what we should not advertise. I think if you're going to press, you have to remember the ethics has to be followed. It shouldn't look like you're putting a sale 1+1 or something like that. These look very, very cheap. Your advertisement should be in a good shape. It should be good size, have good contents. It should not be selling market, but it should be more of giving information. And you have to follow the ethics. You have to look for the MCI. There are certain regulations you have to follow. That means you don't advertise yourself, but you can advertise for your hospital. And most important, it should be in a good taste. Then you can use TV or FM. I hardly use in Dehradun, but I see other people are using it. It's not common in our area. Then going to the digital marketing, there's advertisement on Facebook, Instagram, and other sites. That's again. Then for your office purpose, you can have a virtual phone or virtual secretary. These helps a lot because your staff can't handle 24 hours things. But if you got a virtual phone or virtual secretary, you can get your information. They can get a reply also, and their message is recorded, or you can just call them later on whenever your staff gets a time. So that helps in the practice. Then coming to the insurance and TPA, you should get empanelment from TPA. Of course, there are a lot of problems there. There are a lot of work is there. But I think if you hire a proper staff which is intelligent, they can handle it. So it adds to your revenue. Get all the TPA's insurance, whichever possible. Get your hospital empaneled for that. And then coming to the authorization, that again helps to increase the volume. Because a lot of people now, they are from CGHS or ECHS, central government applies, state government applies, corporate, insurance. They are having authorization. If you have an authorization, you'll get those patients. So these are quite a bulky number. And this will go only to the authorized hospital. So get your hospital authorized from most of the departments or whatever is possible. You can take help the professional bodies also. They can help you get authorization. I'm going to say there are some companies which help with these things. But if your staff is well-trained, I think you make a format like your hospital information, your beds, and everything. Once you make it this thing, your staff can handle and they can apply to all the TPAs. That become very, very easy. Then coming to the second part, just the technology. The technology can be very confusing. With what machine to buy, which machine to buy. By the time you buy a machine, the new neural models comes. Now, what to do these things? So we have to make a sense. We cannot put money without thinking or without planning. It's a wastage of your money or your time or your sources also. So you have to be very, very choosy in these things. So first you have to look whether you're choosing the right technology. Is it necessary for your hospital or what is the priority? Suppose you have to start your practice. As and if we talk on today, you require an operating microscope. That's important. You require a phaco machine. That's important. You require an auto reflector. That's important. Rest of the things you have to gradually add, or you can think it's necessary there right now, or I can wait, or I can do it later on. Also, depending on your subspecialty, like if you're a glaucoma person, you'll be requiring advanced visual field system also. If you're a refractive, you require a lot of this thing, topography and pentacam. If you're a VR, you require accordingly. For oculoplasty and cornea, the things may be different. So you have to choose accordingly. Then third point coming is EHR. I think this is a very important.
It's for data accuracy, then accessibility, and overall practice efficiency. I think this is a very important, which has been highlighted. It increases your workflow. That's very, very important. As soon as the patient comes to reception, you come to know who is the patient, what is his age, or what is his problem or something. Once you go to your optometrist, the problem center, checkup and everything, data is already with you. So there's a streamline at sitting on the chamber. You can access anywhere you want to see what is the position, how many patients are in waiting, how many patients are with the optometrist, how many patients already checked out. So you can know about how to manage these things. You can just, that's called the workflow. That becomes very, very easy. And keeping a data helps a patient, that's giving confidence. Suppose a patient comes to you, you just have, how's your hypertension now? Are you taking medicine regularly? So patient thinks that you are concerned for him, but you already seen the data, these things, his complaints you have seen the last time he was complaining of this. How's your itching now? How's this, your watering now? So the patient thinks, yes, you are concerned for him. And again, if you're buying a machine, you have to see your volume also. If your volume is low, some machine may not be profitable. And that's the important thing, that's called return over investment. So if you're investing anything, you see how much return you'll get in a 1 year or in 5 years. Will you be able to recover the cost of it? Or some of the machines which are essential, I think they have to buy in any way. But some of the machines you can just defer, or you can just outsource those things. It depends on various things like that. And you have to look about the life of an equipment. No machine is there for permanent. Suppose you have got a visual field system here. Maybe another 5 years will get much, much better. Whatever OCT you are using now, you'll get a much better OCT in another 5 years. So you have to look for the, because you have to think, if you're investing 50 lakhs, that should be recovered in 3 or 4 years. Only then it's worth. Otherwise, it's a loss. It's a loss-making thing. But some of the things which are diagnostic, don't think of that way. Which are essential, you have to buy them. Even they are costly, they're not paying anything, but that helps to add your practice. Some of the things can be outsourced, especially for the beginners. I think it's very, very important. Yag laser, you can outsource. You have to buy it only if your procedure is more than 30 a month. The advantage of outsourcing is that you don't have to pay anything for maintenance, for staff, or anything. Just you get on the fixed schedule, you do the procedure, and the machine goes. So you're not bothered with anything. Whatever revenue you're getting, you're just sharing part of it. So it's no burden to you. The only problem is, sometimes the patient comes in order times and you don't have the machine. So you may lose maybe 5 to 10% of patient. But most of these surgeries are planned one. So you'll get almost 80, 90% of patient with you. Sorry. Like other things, you can have green lasers, can be outsourced or buy. It depends. If your practice is good, you can buy anything. I think it makes sense also to buy. But you're starting your practice, or if your volume is low, I think it's better to outsource these things. Excimer laser, if you talk of LASIK, is easy to share or to neutral center. Buy only if you can get minimum 100 eyes a month. If you think your volume may be around 50, it's not a profit-making thing. It may be a loss-making thing. So it's better to share with someone, better to share with your colleagues, that things you have the facility. I think you don't have to say anything. You don't have to spend any money on that. Only you have to share your things. That become much easier for you. Then RF and CXL, again, these can be shared easily. So you have to decide, depending on your volume, whether you want to buy or you want to share them. Then if you're going to technology, do a good shopping. Do a good survey. Conference is a good time to compare product and vendor. Get feedback from users. That's again very, very important. Something may look attractive, but users are not happy. Then, or whatever the problem they are feeling. So then you can choose accordingly. Use ophthalmic products by a group on foreign, Facebook or WhatsApp. Some companies have their office and service in India. They provide good service like Alcon, AMO, Zeiss, etc. Other company market through a vendor like Artley, iCare. So you have to see the reputation of vendor also. Whether they'll be providing services after 3 or 4 years or 5 years, they're going to stay here or there for short term. So you have to be very, very confident. You have to be very clear about that thing. And deal directly with the parent company if it's there. That's thing make thing much easier. Compare with Indian counterparts. They are making good machines now like Kappaswamy, Arola, Biomedics. So just compare them. Then if you're buying, again, you have to
do a good bargain if possible. You can bargain on the price. Once your price is fixed, then bargain for extras like tube sleeving, tips, probes. You have to get, they can give you because they want you to have a customer. So as much as you can extra can get it, that will make the thing much easier for you. And make sure you get a free upgrade. You can write, get it right down in your MOU. Then extend CMC, maybe around 5 years, if you're looking, that's the best deal. So because CMC later on become very expensive, maybe CMC you're getting today is for 1 lakh or 2 lakhs. After 5 years, maybe 10 lakhs. So if you fix the rate today, that will become much easier. And you buy the machine for 5 years there to maintain the CMC. Then for making payment, you can choose the EMI rather than getting a loan. You can choose the EMI or deferred payment. Many of the vendors agree for it and they do like that thing. Then for consumables, you have to see what are the fixed prices they are going to give you 5 years. You bought it today, again, they increase the price. So whatever you can get it, you can bargain it, do it to maximum. That will save you a lot of money. Then sometimes we get a poor service. So what to do in those cases? Get everything in writing on your MOU. It should be warranty, inclusion, exclusion. It should be very clearly there. And you should write, read there. Maybe your CA can also read there. Then you sign it if you've seen everything is written there. Don't go on verbal assurance. Go for a written for everything. If you got a complaint, complain to the company by email besides phone call. It should be in a written set also. You did a phone call, there's no record. But you just send it by email, at least there is a record that you complained it. Send a letter by speed post, keep acknowledgement with you. If there is a problem, use bias group to put a pressure on them. AIUS has a grievance itself with a strong 25,000 member. I think AIUS is a very strong body. If you put a complaint there, they normally take care of it also. Then you have to do legal notice or consumer code in these cases if you're getting a poor service from your supplier. So coming to this thing, premium practice, the patient is not for us, it's for the patient. They should get a premium experience. I think this is the most important thing. If the patient feel that they're getting best, they're getting a good ambience, they're getting a good reception, I think they are going happy, everything is good there for them. So patient journey from online phone call to end of treatment to the feedback. This is the whole journey they do. So it should be present on every step. Physical evidence like cover board holding should be present one. It should not be like a cheap marketing one. Our front desk should be very, very good. Cleanliness and ambience is again very, very important. Your hospital may be small, your hospital may be big, but if it's not clean or the ambience is not good, I think that makes a bad impression on the patient. Then employee management, most important, your front desk staff, it has been already highlighted by Dr. Birend that it should be cheerful. There should be personal grooming, personal hygiene. They should not be in a shabby clothes, dirty clothes. At least they should be ironed well. They should have a proper dress. They should not come in a t-shirt with a without neck or something like that. They should be dressed properly. And they should have a caring attitude. Then hire right person. That is, again, the backbone of any business. Attitudes cannot be changed. You can train them anything, but if their attitude is wrong, then everything is going to be wrong. You have to train them from time to time and realize what a patient's satisfaction and why it's important for our practice. Empower, allow them to take decision up to a limit, explain do's and don'ts, how much decision they can give, if they can give a discount to a poor person, or they can just make anyone little forward in the line. So these things can be explained to patient, how then they can manage these things. Then pricing, premium value, in the mind of patient is achieved by premium pricing. Don't sell yourself cheap. If you're giving a free medicine, free advice or free consultation, half price, 50% discount, that makes your practice look very, very cheap. People in general tend to form an impression that whatever is cheap is of inferior quality. Prices higher than other clinics, that gives you a premium practice advantage. Connect with the people, talk to them, alleviate an anxiety, inform about next best. Especially important before, during, and after the procedure. So you have to explain, or your counselor has to explain what is going to happen to them. And again, take feedback from the patient that helps to improve our practice ourselves. We come to know our shortcomings. We can improve those things. Then talking of the cataract surgery is the most popular surgery. If you take example of it, so we got a premium IOLs like toric IOL, EDOF, multifocal IOLs. We have femtologic surgery also.
सो नेवर से डू द पेशेंट दैट ही कैन चूज. आप बोलो पेशेंट के सर इटॉफ भी काम करेगा, मल्टीफोकल भी काम करेगा, मोनोफोकल कर लो तो भी काम कर लेगा, पेशेंट गेट कंफ्यूज. सो यू सी वट एवर द गुड फॉर हिम, टेल दिस इज द वन ऑफ द बेस्ट लेंस फॉर यू, अदर लेंसेज आर दीज. सो इफ यू आर नॉट डिसाइडिंग योर सेल्फ, आई थिंक द पेशेंट गोइंग, दैट मीन्स पेशेंट मे रन अवे बिकॉज ही इज कंफ्यूज, ही इज नॉट वेरी श्योर विच लेंस टू यूज. सो इट इज यू हू टू सजेस्ट दैट दिस लेंस इज द बेस्ट फॉर यू, इफ यू कैन अफोर्ड दिस इज द बेस्ट फॉर यू. Otherwise, this can be used. Look for the lifestyle of patient, such as particular IUL, its benefit over normal lenses, but do not market it. You know, sir, यही trifocal ही लगवाना, इससे बढ़िया lens पर आपकी आँख की समझो quality नहीं आएगी. Don't tell like that. Only just give the plus points of your lens or your surgery or premium things. That's your job. It's not to market directly to the patient. Sometimes the patient objects, sir, ये तो बड़ा expensive है. और what amount of money I could buy a lot of reading glasses. मैं क्यों लगाऊं मल्टीफोकल या इडॉफ क्यों लगाऊं मैं? I'm not going to live around. अब बुढ़े हो गए सब, क्या करना है, बढ़िया लेंस लगवा के कोई काम चलाओ लगा दो. तो आई एम ओके विद वियरिंग रीडिंग ग्लासेस. दिस टाइप ऑब्जेक्शंस वी नॉर्मली गेट फ्रॉम द पेशेंट्स. इफ यू टेलिंग देम सम एक्सपेंसिव मॉडल, यू और योर काउंसलर हैज टू गिव देम ए प्रॉपर पर्सपेक्टिव एंड यू टू क्लियरली डिफाइन दैट एवरीथिंग वर्क्स. ओनली थिंग द एडवांटेज ऑफ हैविंग प्रीमियम लेंसेज इज दिस दिस दिस. So you have to explain the patient if he's spending this much amount that he's going to get benefit of these things. So, and you have to be very sure no surgeon can give 100% result and 100% of patients. Be honest and always under promise. If you are putting a trifocal also, sometime patient may require glasses that may be corrected again, there's something else, but it's not 100% proof. Your eye is not a mechanical thing. We can have best of instruments, best equipments, best of OT setup, but still the eye is not mechanical, so we can have surprises in all cases. But because the premium services indeed something, a patient will use every waking hours the rest of their life. So if you got a good lens, that's going to give a benefit to him throughout the life. You have to explain them. It's up to the doctor and consultant to do the absolute best in showing the patient their benefits. While being upfront about the risk and side effects, we have to tell them, say in spite of best of things, some problem may occur there. These are the problems which are not common but can occur. The counselor has to help the patient to find value and help them overcome the financial hurdle. If they're quite expensive, how the patient can pay, how this can be managed, you have to tell them. Some of the credit card companies give EMI also. Otherwise, I think patient can manage. So with this, I think already most of the topic has been covered and there is a lot to speak, but with the positive time, I can't go on. Keeping like this. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you so much. Such a wonderful talk. Sir, I just want to आपसे जानना चाहते हैं कि आजकल group practice और solo practice ये एक थोड़ा start हो रहा है सर, इसमें आपके क्या views हैं सर? I think to start with group practice is quite good. The advantages are obvious. You have to invest a minimum amount. Second, your liability is minimum. Third, you can enjoy your life much more because if you're doing everything yourself, that becomes tough. So I think group practice is a very, very good concept and everybody should try to it. Or at least we can share some of the things like LASIK machines or other machines which are expensive. They can be shared. So that makes life much easier for everyone. Only thing, we have to have like-minded person. If we don't have a like-minded person, then it becomes very difficult. And especially in North India, it's not very common compared to South India. Okay. Thank you, sir. Thank you so much. Such a nice presentation. And I would say very comprehensive presentation. Very, very beautiful presentation. Thank you. I have one thing to ask Dr. Vinod. Yeah, please. Yes, there are certain, hospitals here in Agra for last couple of months or together, and they belong to a very high status, of course, can be corporate also. Right. They are doing free services. They are rendering free services. How to overcome these people, those who are giving very low-cost profile of treatment and low-cost thing, the people they are going there and they are rushing in their OPDs. What? How to save us now? I think what should not fall in the trap. That's very, very important. You cannot compete them giving free things. Mm-hmm. They can keep on giving free things, free medicines, free treatment, maybe for a year.
because they have a lot of centers. One center is not doing well, they can manage that thing. So one should not go in competition. That's the number one thing. And yes. Don't try to sell yourself cheap. That's the best thing. You can build your value only then. So there's no way to compete them. One should not do also. Is there any right for them? Pardon? Do we have the common practitioners? Do we have some right against them? No. If no right. Anybody selling free, what you can do? Nothing. Thank you. Only thing, you can form a local association which are involved in ethical practice. You can cooperate with each other. If you talk of corporate hospital, I think it's better persons who are doing solo practice, they should come together and they should cooperate with each other in many ways. That helps a lot. That was this doing in Agra, actually, especially. I think it's happening everywhere. It's not Agra. It's happening everywhere in India. So corporates are run by MBA. They look in a different way. Sometimes they compromise the ethics. That's very, very common with corporate hospitals also. Yes, yes. So we cannot do those things. Thank you very much. Very nice presentation, Dr. Thank you, sir. Arora. Thank you very much. ये corporates में जैसे एक बार patient जाता है ना तो उनकी fees तो they keep very less to attract the patient. But when the patient is coming out, he or she has already spent 2,000-3,000 rupees for various investigations. डॉक्टर अंकित मैं बता रहा हूँ ट्रैप में फंसने के बाद भी वही भीड़ ज्यादा लगाते हैं दैट इज ट्रबल समथिंग वो ह्यूमन टेंडेंसी है ना जहाँ फ्री मिलेगा वहाँ भागेंगे अब एक थोड़ा सा है इवन ऑप्थाल्मिक्स में एक चीज और है कि पेशेंट को पेन नहीं है उसको कोई इमरजेंसी नहीं है वो यदि कैटरेक्ट है या उसको कम दिख रहा है या आंख थोड़ी बहुत लाल हो गई इट्स नॉट लाइक इमरजेंसी कि भाई पेट दुख रहा है या हमें हड्डी टूट गई है या इस तरह की कोई प्रॉब्लम है तो वो उसको लगता है कि तो ओपीडी फीस इज अ वेस्ट ऑफ मनी ये एक थोड़ा सा कंसेप्ट है थैंक यू अरोरा सर सच अ नाइस टॉक एंड आई वुड लाइक टू कॉल डॉक्टर अरुण कुमार गुप्ता एक एक पॉइंट और भी है हाँ जी डॉक्टर अरोरा से डिस्कस करना है कि ये जो एक बार सर्जरी करा के फिर महीनों फ्री दिखाने का जो चक्कर आई थिंक वन शुड फॉर्म ए फार्मूला और रूल जी so, like a cataract patient you can say 4 months 6 months you have to see you may include the charges in your package but as a complimentary or as a giving good practice you have to give them free treatment maybe another 3-4 months or 5 months that's important okay but thank lazy you. Patient we give almost 1 to 2 years we don't charge anything okay तो फ्री में दिखाने आते भी है ना बाद में उससे भी हम लोगों को कुछ तो मिलता ही है because they buy medicines and they may buy spectacles from us so yes that's very true that's very and true these patients who have you operated are your basically these are going to help you improve your practice they are assets their feedback assets. Is important so they should be happy okay thank you sir Arun are you there yes Krishjesh actually my laptop camera is not working you can share your screen yes So our next speaker is Arun Kumar Gupta. He will speak on a patient counseling and satisfaction. And he is the medical director of Uma Prem Netralay. And congratulations to Arun. He recently opened a second branch also. Thank you. He is trained from LV Prasad Eye Institute, Hyderabad. He did MBBS, MS, and he is a gold medalist. And I welcome Arun to speak on the patient counseling and satisfaction. Thank you, Dr. Grijesh and UPSOS team and seniors. Myself, Dr. Arun Kumar Gupta. Today, I am speaking about patient counseling and satisfaction. I just started my practice in 2010 at a village branch. Right now, I am here, Dildar Nagar branch. And in Varanasi, I just started in 2012, Varanasi main branch at Chitaipur. And recently, agar aap dekh rahe hain, right side mein ek naya branch hai, 2024, red ribbons lage hue hain. Ye nayi branch hum logon ne kholi hai. Ye dono hi branch hamari lagbhag 12,000 square feet ki hai aur main branch NABH accredited hai. Dono hi branch mein modular OT hai. To coming to my talk, कि काउंसलिंग होता क्या है बेसिकली जैसे काउंसलिंग है इसमें हमें सेल भी करना है और काउंसल भी करना है
दो चीजों का मिक्स होना चाहिए कि अगर कोई पेशेंट आता है तो हम उसको काउंसलिंग क्या करना है भाई। जैसे कोई भी पैकेज है, अगर कोई हमारा इंडियन लेंस लगाता है या इंपोर्टेड लेंस लगाता है या हमारी प्रीमियम सर्विसेज ऑप्ट करता है, तो डेफिनेटली अगर हमारा अगर 20% प्रॉफिट मार्जिन है, तो अगर लोअर पैकेजेज हैं तो भाई डेफिनेटली हमारे प्रॉफिट कम होंगे, और हायर पैकेजेज अगर होंगे तो हमारे प्रॉफिट्स ज्यादा होंगे। तो कहीं ना कहीं काउंसलिंग में सेलिंग इन्वॉल्व है, लेकिन इसमें सेलिंग आपको करना क्या है, काउंसलिंग से ये डिफरेंस क्या है, दो कुछ खास पॉइंट्स मैं बता रहा हूँ कि काउंसलिंग और सेलिंग में फर्क क्या है। फर्क ये है कि जो सेलिंग होती है इसमें परचेज डिसीजन मेड नहीं होता, और काउंसलिंग में परचेज डिसीजन ऑलरेडी मेड है। जैसे हमें कोई कैटरेक्ट का पेशेंट आया और उसे सर्जरी करानी है, तो उसका डिसीजन बना हुआ है कि भाई हमें सर्जरी करानी है, और हमको बस उसे इन्फॉर्म करना है, उसकी मदद करनी है एज अ गाइड कि कैसे वो भाई, अगर उसको एस्टिगमेटिज्म है या वो डिस्टेंस इंटरमीडिएट नियर तीनों देखना चाहता है, तो उसको हमें एक एज अ गाइड की तरह इन्फॉर्म करना है कि भाई आपको ये जरूरत है तो इस तरह का लेंस लगवाना चाहिए। और जब हम उसे बहुत प्यार से बात करते हैं तो, और हमारी बातों से वो इन्फ्लुएंस होके वो जो भी वो हाई वैल्यू प्रोडक्ट है या कोई भी चीज है जो हम सब चाहते हैं, कौन नहीं चाहता कि भाई मल्टीफोकल लेंस मैक्सिमम लगे या टोरिक लगे या ट्राईफोकल लगे, तो लेकिन ये बेसिकली डिपेंड करता है हमारे टीम वर्क पे, हमारे काउंसलिंग पे, डॉक्टर्स के बिहेवियर पे, स्टाफ के बिहेवियर पे, काउंसलर के बिहेवियर पे एंड एटीट्यूड पे। वहीं सेलिंग अगर देखा जाए तो अगर हम बिल्कुल केवल सेलिंग पर्पस से जाए तो हम लोग को होता है कि भाई पेशेंट कई बार हो जाता है लूज कर सकते हैं अपने कंपटीटर्स के लिए, और जो पेशेंट हमारा होता है वो ऑलवेज सस्पिशियस हो जाता है हमारा मोटिव के लिए कि भाई हम क्यों बारंबार इसको ट्राईफोकल के लिए काउंसल कर रहे हैं या मोनोफोकल क्यों नहीं कर रहे हैं या इंडियन पैकेज क्यों नहीं कर रहे हैं। तो काउंसलिंग का बेसिकली है कि भाई हम उसको समझा सकते हैं कि भाई व्हाट यू नीड, एक करेक्ट डिसीजन एक पेशेंट के साथ मिलके एज अ गाइड हम लोग को करना चाहिए। थ्री ड्राइविंग प्रिंसिपल है काउंसलिंग के। जैसे हम काउंसलिंग अगर शुरू करते हैं तो सबसे पहले पेशेंट घबराया होता है कि अस्पताल में आने से, बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं तो लोगों को डर लगता है कि एंग्जाइटी होती है कि भाई क्या होगा, पता नहीं हमें लूट लिया जाएगा, बहुत सारे पैसे ले लिए जाएंगे, पता नहीं कितना पैसा लगेगा, या प्रोसीजर होता है तो सोचता है कि भाई बड़ा पेन होगा, चीरफाड़ होगी या महीनों लग जाएंगे, उसे पता नहीं कि आजकल भाई हम लोग 1 वीक में अलाउ कर देते हैं, हेड बाथ है या कोई किचन वर्क है या कोई भी वर्क है उसका, तो इस एंग्जाइटी की वजह से वो अपनी सर्जरी को डिले करना चाहता है। तो बेसिकली हम लोग को क्या करना है कि भाई पहले तो पेशेंट का देखा, कैटरेक्ट है या जो भी है, व्हाट एवर द डिजीज, उसके उस डिजीज के बारे में उसके एंग्जाइटी को दूर करना है कि भाई ये डिजीज बहुत, आपको ऐसा नहीं है केवल आपको हो गई है, बहुत सारे लोग हैं जिनको ये डिजीज हो रही है, और जो प्रोसीजर हम कर रहे हैं कि भाई जैसे हमने फेको करा या MICS कराया, हमारे पास जो भी टेक्नोलॉजी है वो टेक्नोलॉजी कैसे हम पेशेंट को डिलीवर कर रहे हैं, उनकी एंग्जाइटी को कैसे कम कर रहे हैं, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। और उसके बाद जब एंग्जाइटी कम हो जाता है, पेशेंट आपकी बात सुनने लग जाता है और सारी चीजें समझने लग जाता है, देन उसके पास ऑप्शंस बता सकते हैं कि आफ्टर प्रोसीजर कि भाई ये प्रोसीजर हमने करा कि कैटरेक्ट सर्जरी प्लान हो गई, अब कैटरेक्ट सर्जरी में हमारे पास लेंसेज के ऑप्शन क्या हैं, या हमारे पास कोई भी सर्जरी है या डायबिटिक मैकुलर एडमा है तो उसपे क्या क्या ऑप्शन है ट्रीटमेंट के। अब उसके बाद भाई उसके नीड क्या है, भाई ऑप्शंस के बाद होता है कि भाई उसकी नीड क्या है। भाई सभी पेशेंट को जरूरी नहीं है कि भाई ट्राईफोकल ही लगा दिया जाए, कई बार ये होता है कि भाई पेशेंट हमारा रात में ड्राइव करना है और ये सारी चीजें होती हैं, तो पेशेंट का मन होता है कि भाई हमें एक्टिव ड्राइविंग करना है तो ग्लेयर नहीं चाहिए और ये सारी चीजें, तो हम भाई उसको ईड ऑफ लेंस की तरफ काउंसल कर सकते हैं। फिर आता है पे ऑफ की बात कि भाई उसके प्राइस क्या है, और उसके प्राइस को बहुत आराम से बताना है। 80% जो हमारी काउंसलिंग होती है वो बेसिकली हम लोग केवल प्राइस पे नहीं होना चाहिए, सारा चीजें प्रोसीजर एंड उसके ऑप्शन एंड उसके फीचर्स के बारे में होना चाहिए, लास्ट में 20% पार्ट केवल पे ऑफ का होना चाहिए। फिर हमें पेशेंट को लीडिंग क्वेश्चंस करने चाहिए कि उसका व्हाट वाज द स्ट्रांग इंटरेस्ट, कि कौन सा ऑप्शन वो सेलेक्ट करना चाह रहा है, कि मोनोफोकल है, इंडियन है, इंपोर्टेड है या व्हाट एवर द ट्राईफोकल या टोरिक,
उसके बाद हम उसको एक सोल्यूशन प्रोवाइड करते हैं कि भाई हमारे हिसाब से ये दो तीन लेंस के ऑप्शन आपके लिए एक अच्छा है एंड दिस इज अ वेरी गुड। अब उसके बाद अगर पेशेंट कन्विंस होता है तो हमें ये क्लोज करके कमिट कर लेना चाहिए कि भाई वो कब सर्जरी कराएगा और ये क्या कराएगा। तो काउंसलिंग स्किल्स में जो होती है कि हमें बेसिकली अपने पेशेंट को कनेक्ट करना है। कनेक्शन अगर हम लूज करते हैं, कई बार होता है कि हमारी बिजी ओपीडी है, जैसे मैं आज अपने गाँव के हॉस्पिटल पे बैठा हूँ, पेशेंट्स भी बाहर बैठे हुए हैं, और एक बारी क्या होता है कि अगर हम अपने पेशेंट के साथ बॉन्ड नहीं बना पाते अगर, तो पेशेंट लूज कर सकते हैं। या अगर एक बारी कोई पेशेंट है, मुझे पता है कि अगर कोई पेशेंट आता है और मेरा स्टाफ जिसके साथ उसकी बॉन्डिंग बहुत अच्छी है, भले मैंने उसको सेलेक्ट किया कि भाई आपको ये इंडियन लेंस का पैकेज है, आप एक एवरेज देखने में लग रहे हैं, कुछ भी है बता दिया, अगर वो स्टाफ जिसके उसकी बॉन्डिंग अच्छी है वो कह दे कि नहीं आप बढ़िया लेंस लगवा लो, इम्पोर्टेड लगवा लो, वट एवर द हायर पैकेज है, तो वो कनेक्शन की वजह से वो हायर पैकेज में शिफ्ट हो जाता है। तो हमें हमेशा ये ध्यान रखना है कि हमारे पर्सनल बॉन्ड, हमारा जो मोटिव होना चाहिए पेशेंट के वेलफेयर और पेशेंट के बारे में होना चाहिए। पेशेंट को हमें कई बार ये होता है कि जब हम समझाते हैं और काउंसल करते हैं तो उसको इनकरेज करना है कि भाई ठीक है आपका ये सर्जरी है और ये लेंस का ऑप्शन है, ये सारी चीजें। प्लस हमें कई बार होता है पेशेंट के साथ हमारा क्वेश्चंस भी होने चाहिए कि कोई भी चीज है कि भाई पेशेंट को लीडिंग क्वेश्चंस होने चाहिए कि वो क्या हमारी बात समझ पा रहा है कि नहीं। और हमें मैक्सिमम टाइम ओरल की बजाय लैपटॉप, टैबलेट्स या आई मॉडल्स हैं हमारे पास, या लीफलेट्स के माध्यम से, मतलब विजुअल जितने हमारे पास एड्स हैं वो विजुअल माध्यम से जरूर बताना चाहिए कि पेशेंट को कि ये लेंस लगवाते हैं तो क्या फायदा है, ये लेंस लगवाते हैं तो क्या फायदा है। अभी मेरे पास जैसे अभी ऑर्गास है, तो ऑर्गास में क्या होता है कि प्री ऑपरेटिव ही पोस्ट ऑपरेटिव जो आउटकम आता है वो क्या चश्मे का नंबर है वो पहले ही बता देता है। तो हम कई बार अपने पेशेंट को स्क्रीन दिखा देते हैं कि भाई देखो ये लेंस लगवाते हो तो तुम्हारा लगभग ये नंबर आ रहा है, डेढ़ या दो सिलेंडर आ रहा है, अगर ये टोरिक लेंस लगवा लेते हो तो देखो ये सिलेंडर कम हो जा रहा है। तो वो जब स्क्रीन देखता है, रियल टाइम देखता है अपनी आंखों की, नहीं हमें इस तरह से कम हो जा रहा है, तो वो एग्री बहुत जल्दी कर जाता है कि भाई ठीक है भाई डॉक्टर साहब हमारा अगर ये नंबर कम हो रहा है और स्क्रीन विजुअल माध्यम से करते हैं तो डेफिनेटली वो हो जा हमारे से एग्री कर जाता है। जब हम काउंसलिंग करते हैं तो काउंसलिंग में हमेशा कई बार ये होता है कि केवल समझाना नहीं है, समझा के पेशेंट को कन्फर्म या कंक्लूड कराना भी बहुत जरूरी होता है। बिना कंक्लूजन के काउंसलिंग अगर कर दी तो पेशेंट लूज कर सकते हैं। हम पेशेंट को हमेशा एक इंफॉर्मेशन जो हम दे रहे हैं वो बहुत क्लियर होना चाहिए। हम जो हम पेशेंट को बता रहे हैं हमारी इमेज बिल्कुल पॉजिटिव होनी चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम किसी ब्रांड एम्बेसडर एल्कॉन के हो गए, ज़ाइस के हो गए, या किसी एक पर्टिकुलर लेंस के हो गए। इसकी बजाय हम अपने सर्विसेज को हाईलाइट करें, जैसे अभी डॉक्टर अरोरा सर ने बोला कि बेसिकली हमें किसी कंपनी को हाईलाइट करने के बजाय अपनी सर्विसेज, अपने हॉस्पिटल, अपने स्टाफ और इन चीज़ों को ज़्यादा हाईलाइट करना चाहिए। कनेक्टिंग विद पेशेंट जो है, इंफॉर्मेशन द पेशेंट द कंटेंट ऑफ काउंसलिंग शोज दैट यू आर ऑर्गेनाइज्ड, सो योर कंसर्न फॉर मेकिंग द बेस्ट यूज ऑफ पेशेंट टाइम ओपन्स अप कस्टमर कम्युनिकेशन। तो एक बेसिकली है कि जब हम पेशेंट हमारे पास आता है तो जो हमारा ओपनिंग स्टेटमेंट है उसका वेलकम करना है, और एकदम बढ़िया से करना चाहिए, बहुत हैफजर्ट नहीं होना चाहिए, पेशेंट को बड़े स्माइल से डील करना है। और हमारे पास एवरीथिंग, अगर काउंसलिंग हमें करना है तो हमारे पास हमारा लैपटॉप हो, डेस्कटॉप हो, या टैबलेट्स है, या जो भी हमारे आई मॉडल है जिसको समझाना है वो हमारे पास हो। ऐसा ना हो कि भाई पेशेंट आया तो फिर हम खोज रहे हैं कि कहाँ पे है, ये सारी चीज। जो क्वेश्चनिंग स्किल है ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। लीडिंग क्वेश्चन पेशेंट से कई बार जरूर पूछने चाहिए। मरीज से पूछना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। कई बार ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम हमेशा पूरा बोलते जा रहे हैं कि भाई देखो ये मोनोफोकल लेंस है, ये टोरिक लेंस है, ये ट्राईफोकल लेंस है, और फाइनली मरीज कई बार कह देता है कि साहब हमको तो आयुष्मान कार्ड से कराना है ऑपरेशन। अभी आजकल ये बड़ी समस्या है। तो हम लोगों ने रिसेप्शन पे बिल्कुल बोल रखा है कि भाई अगर कोई भी पेशेंट आता है, कार्ड है या उसको कैशलेस कराना है या कुछ भी कराना है, तो ये बात रिसेप्शन पे पहले ही नोट डाउन हो जाए और हमारे ईएमआर सॉफ्टवेयर में
वो पहले से ही प्री फीडेड होता है कि पेशेंट्स का क्या है। तो जब पेशेंट इन्वॉल्व रहेगा काउंसलिंग में तो हमारा काम बड़ा आसान हो जाता है। तो और हम उसका कंसर्न कि अगर कोई मैच्योर कैटरेक्ट आ गया तो डेफिनेटली हमें बताना है कि भाई देखो अगर मोतियाबिंद तुम्हारा बहुत मैच्योर है तो इसको जल्द से करा लो, नहीं तो फेकोमार्फी होने की वजह से दिक्कत आएगी। अब पेशेंट की नीड क्या है उसको हम उसके बात से समझ जाते हैं कि जैसे कोई पेशेंट है वो आया और कहता है भाई हम एक्टिव ड्राइवर हैं, हमें रात में गाड़ी भी चलाना है, या हम लॉयर हैं, हम सीए हैं, हम डॉक्टर हैं, या हम पॉलिटिशियन है, कोई भी है। अब उसका जॉब प्रोफाइल क्या है उसके हिसाब से उसकी नीड्स क्या है और वो सारी चीजें हम समझते हैं और उसके हिसाब से जब हम पेशेंट को काउंसल करते हैं तो फिर वो हमारे बातों में बहुत इंटरेस्ट लेता है और अच्छे से वो कन्विंस हो जाता है कि भाई क्या है। और हम लोग को भी है ऑनेस्टली जो है करेक्ट ऑप्शंस जरूर प्रोवाइड करने चाहिए अपने पेशेंट को। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है काउंसलिंग का लेशन, हमें सुनना जरूर चाहिए और ये बहुत इंपॉर्टेंट है डॉक्टर्स स्टाफ सभी के लिए कि भाई सुनने की एबिलिटी बहुत जरूरी है। कई बार होता है पेशेंट खुद बताना चाह रहा है कि वो चाहता क्या है, तो एक बार जब हम सुनना शुरू करते हैं तो डेफिनेटली हमारा काम बड़ा आसान हो जाता है और हमें मैक्सिमम फोकस हमारे नॉन वर्बल कम्युनिकेशन पे करना चाहिए। हमारा बॉडी पॉस्चर क्या है, हमारा फेस क्या है, हमारा हैंड का पोजिशन क्या है, हमारा स्माइलिंग पोजिशन है कि नहीं, और ये सारी चीजों पे बहुत ध्यान होना चाहिए। कि जैसे कहा जाता है कि एक स्टडी है कि जब हम काउंसिल करते हैं तो 85% जो कम्युनिकेशन है वो ट्रांसफर होता है हमारे नॉन वर्बल कम्युनिकेशन पार्ट से और केवल जो हम बोल रहे हैं वो केवल 15% ही मायने रखता है। तो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, उस पर बहुत ध्यान देना है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात होता है कि भाई स्टाफ को बड़ा ट्रेन करके रखना है कि रिस्पेक्ट इज अ की। कोई पेशेंट आता है भाई वो हमारे जैसे माँ बाप है, दादा दादी हैं, इनकी एज का है, तो उनको भाई रेस्पेक्ट दो। रेस्पेक्ट देने से ही वो हमारी बात जल्दी समझते हैं और रेस्पेक्ट देने से वो हमारे चीजों को समझना और सारी चीज बड़े आसान हो जाती है। कभी कभी पेशेंट आता है वो बहुत एवरेज पहनावा होता है उसका, तो बहुत ऐसा नहीं है कि एवरेज पहनावे वाला बिल्कुल पेशेंट कोई नहीं करा सकता। मुझे याद है कि गांव का पेशेंट आया था, बहुत कपड़े भी उसके बहुत साफ नहीं थे और मेरा सबसे जूनियर स्टाफ था उस समय, मैंने उसे कहा था इसकी बायोमेट्रिक करके मुझे दो और एक बार समझा भी देना कौन सा पैकेज कराएगा। तो फाइनली मेरे मन में था कि ये थोड़ा सा बहुत कराएगा, इंडियन में ही एक कराएगा, बहुत ज्यादा नहीं। फाइनली आफ्टर 15-20 मिनट्स ऑफ बायोमेट्री वो स्टाफ आता है, फिर मैंने पूछा कि उसका फर्स्ट टाइम था काउंसलिंग का, मैंने पूछा कि तुमने क्या समझाया, तो बोलता है कि पैनोप्टिक ट्राइफोकल लेंस लगाना चाह रहा है पेशेंट। तो हमने कहा मजाक तो नहीं कर रहे हो, तो डेफिनेटली है कि भाई पेशेंट कई बार उसके अपीयरेंस से मुझे नहीं जाना चाहिए। कोई भी पेशेंट अगर उसको रिक्वायरमेंट है और तो वो अपना, हमारा काम है बताना, पेशेंट का काम है डिसाइड करना, तो हम दोनों लोग मिलके इन्वॉल्व करके उस चीज को प्रीमियम प्रैक्टिस की तरफ ले जा सकते हैं। और हमारा मेन होता है कि जो हमारा मैसेज है वो फोकस हम अपने बातों पे या पेशेंट की नीड्स पे करते हैं, कोई डिलीवरी नहीं कि हाई फाई बहुत ज्यादा बातें नहीं करना चाहिए कि भाई मल्टीफोकल लगा लिया तो एकदम चश्मे से आजादी मिल जाएगी। हम लोग हमेशा कहते हैं कि मल्टीफोकल लेंस में चश्मे पे डिपेंडेंसी कम हो जाता है, चश्मा नहीं भी है तो आपका काम चलेगा, हो सकता है कि 10-20% वर्क में आपको चश्मा लगाना पड़े। हर पेशेंट को रेस्पेक्टफुली हम लोग देखते हैं और उसको काउंसिल करते हैं और उसको ग्रीट करते हैं। और एक चीज हमारे दिमाग में बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि यू विल हैव टू मेक एन एफर्ट टू चेक योर परसेप्शन। तो पेशेंट का परसेप्शन या सारी चीजें ये ध्यान बहुत देना चाहिए। अभी जैसे अभी मैंने बताया कि नॉन वर्बल कम्युनिकेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट, कि 7% ऑफ मैसेज इज वर्बली कम्युनिकेटेड, 93% नॉन वर्बली ट्रांसमिटेड होता है। तो इसमें बेसिकली हमारा वोकल टोन क्या है, हमारा फेशियल एक्सप्रेशन क्या है, हमारा फेस क्या है, हमारा बॉडी पोस्चर क्या है, या पाम अप हमें पोजिशन करके अगर पेशेंट से बात करते हैं तो डेफिनेटली वो हमारे बातों में ज्यादा इंटरेस्ट लेता है। अब होता क्या है कि भाई आई स्पेशलिस्ट हम लोग हैं, सब लोग काम कर रहे हैं, हम लोग काउंसलिंग क्यों है कि भाई एक सबसे चीज है कि भाई अवेयरनेस जरूर हो कि आई केयर सर्विसेज है जो हमारा कैटरेक्ट है, डायबिटिक रेटिनोपैथी है, लैसिक लेजर, व्हाटएवर द आई डिजीज,
कि उसके बारे में जो प्रोसीजर है और वो इतनी मशीनें कॉस्टली होती जा रही हैं, इतने सारे ट्रीटमेंट ऑप्शन आते जा रहे हैं। अगर चश्मा उतारने की बात करें तो भाई लेसिक लेजर है, पीआरके है, कंटूरा है, स्माइल है, या सिल्क आ चुका है, या आईपीसीएल है, या आरएलई है, तो अब बड़ा हैफजर्ड है कि भाई हम कराएं क्या। तो काउंसलिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि काउंसलिंग जरूरी है एंड टू इंक्रीज कंप्लायंस फॉर ट्रीटमेंट, कि जो हमारा पेशेंट है ट्रीटमेंट करा रहा है उसका कंप्लायंस थोड़ा बेहतर हो जाए। और काउंसलिंग अगर हमने अच्छे से करी है तो डेफिनेटली जो पेशेंट का सेटिस्फैक्शन है वो अच्छा रहेगा। और हॉस्पिटल के भाई मार्केटिंग सर्विसेज और डेफिनेटली भाई अगर हम काउंसलिंग हमारी बेहतर है तो हमारा रेवेन्यू भी बेहतर होता जाएगा। तो जो पेशेंट सेटिस्फैक्शन, जो मेरा सेकंड पार्ट था पेशेंट काउंसलिंग एंड सेटिस्फैक्शन, तो सेटिस्फैक्शन में बेसिकली अभी जैसे डॉक्टर वाई सर ने बताया, अरोरा सर ने बताया कि भाई आखिर पेशेंट का सेटिस्फैक्शन कैसे बढ़ा सकते हैं, तो हमारा रिसेप्शन बड़ा ग्रूम होना चाहिए, हमें बहुत हेल्पिंग स्टाफ रखने चाहिए जो रिसेप्शन पे मरीज को एक सीटिंग ऑफर करें, उनसे पोलाइटली बात करें, उनका पोलाइटली ईएमआर में हमारे रजिस्ट्रेशन करें, जो ओपीडी अटेंडेंट हैं वो प्यार से हमारे डॉक्टर के पास लेके आए, उनका जो भी एग्जामिनेशन है या डॉक्टर के देखने के बाद उनका वट एवर द डायग्नोस्टिक है या कोई प्रोसीजर है वो बड़ा अगर हम प्यार से कराते हैं एंड विद इन टाइम। कई बार होता है कि भाई हमने पेशेंट आया, रजिस्टर कराया और हम लोग मरीज देख के भूल जाते हैं। अब वो मरीज एक घंटे से बैठा है बाहर, हंगामा कर रहा है कि भैया एक घंटा हो गया मुझे कोई देख नहीं रहा है, और ये सारी चीजें, तो इस चीज से भाई पेशेंट सेटिस्फेक्शन डेफिनेटली कम होता जाता है। तो टाइम का बहुत ध्यान रखना है कि हमारा रिसेप्शन से ऑप्टोमेट्री वर्क में कितना टाइम लग रहा है और ऑप्टोमेट्री वर्क से डायलिटेशन में कितना टाइम लग रहा है, और डायलेट हो गया तो डॉक्टर देख रहा है कितने देर में, और डॉक्टर ने देख लिया तो उसके बाद उसका डायग्नोस्टिक है या उसको जो भी प्रिस्क्रिप्शन मिला है वो विद इन टाइमली मिलता जाए। तो सबसे जरूरी होता है कि भाई पेशेंट को वेलकम करिए, उसकी बातें सुनना है, उसको सर्व करना है, उसको एग्जामिन करना है, उसको ग्रीट करना है और उसकी जो बीमारी है उसके बारे में एक्सप्लेन करना है। यही सारी चीजें हैं कि भाई पेशेंट सेटिस्फेक्शन को बढ़ाती हैं। भाई जैसे इसमें दिखाया कि रिसेप्शन एरिया है, चाहे ओपीडी है, वार्ड है, ओटी है, या हमारा हाउसकीपिंग है, कि भाई अगर हाउसकीपिंग भी है कि भाई हमारा हॉस्पिटल नीट एंड क्लीन है, एक ऑप्शंस है कि कोई टी कॉफी अगर हम फ्री ऑफ कॉस्ट चला देते हैं तो पेशेंट वगैरह थोड़ा हैप्पी हो जाते हैं, कोई प्रोसेस है डिस्चार्ज का, एमआरडी कंप्यूटर, वट एवर द चीज है, बहुत इजीली हम लोग को करना चाहिए और हमेशा बहुत आराम से मरीज से बात करें और अपने स्टाफ को भी ट्रेन करें कि वो इजीली सारी चीज करते जाएं। तो ये बड़ा इम्पोर्टेंट एंड बढ़िया रहता है, ये सारी चीजें अच्छे से हो जाती है पेशेंट का। सेटिस्फाइड पेशेंट डेफिनेटली सेटिस्फैक्शन, जो हमारा गुड रिलेशनशिप है पेशेंट के साथ, बॉन्डिंग है, जो अटैचमेंट है, जो कनेक्शन है, उसी की वजह से पेशेंट का सेटिस्फैक्शन बढ़ता है। और ये केवल एक बेसिकली ये टीम वर्क है सेटिस्फैक्शन। डॉक्टर भाई अपने चेम्बर में बैठा है, डॉक्टर का चेयर टाइम ऑलमोस्ट लेस देन 5 मिनट्स ही होगा, मैक्सिमम लेस देन 5 मिनट होगा। और अगर हम देखें तो पेशेंट के साथ सबसे ज्यादा हमारे स्टाफ बैठते हैं, जो लगभग आधे से 1 घंटा 2 घंटा बैठते रहते हैं। अगर सारे स्टाफ अपने टाइम बाउंड सर्विसेज करते हैं, टर्न अराउंड टाइम, तो पेशेंट का एक होता है कि नहीं, हर आजकल समय बड़ा कीमती है, हर आदमी बड़ा जल्दी में होता है, तो एक ध्यान रखना है कि हम एक तय समय सीमा में अपनी सर्विसेज जो भी है उसको दें, जो पेशेंट है उसका अटेंशन इंडिविजुअल दिया जाए, ऐसा ना हो कि किसी पेशेंट को हम लोगों ने डायलेट किया उसको भूल गए। तो इस मामले में ईएमआर हमारा बड़ा हेल्प करता है कि कौन सा पेशेंट का नंबर कैसे लगा हुआ है और कैसे ऑप्टोमेट्री वर्कअप हो रहा है या कैसे डायलिटेशन हो रहा है और कैसे फाइनल प्रिस्क्रिप्शन निकल रहा है, ये ईएमआर हमारा बड़ा हेल्प करता है टैट के लिए। पेशेंट केयर जो डिलीवरी ऑफ सर्विसेज है, ये बड़ा इस पे टाइम का, सर्विसेज, स्टाफ बिहेवियर का बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर हम इस पे वर्क करते हैं तो सेटिस्फेक्शन जो पेशेंट का है वो बढ़ता जाता है। थैंक यू। थैंक यू अरुण, सच अ नाइस प्रेजेंटेशन। और पेशेंट काउंसलिंग रियली बहुत बड़ा एक चैलेंजिंग टास्क है, और उससे सबसे बड़ा चैलेंजिंग टास्क है कि जो हमारा स्टाफ है हम उसे कैसे ट्रेन करें, और उसको कैसे एजुकेट करें और उसको कैसे ट्रेन करें, क्योंकि बहुत से टाइम में मैंने ऐसा फील किया है कि तो स्टाफ चेंज होते रहते हैं, जो टेम्परामेंट, जो बात करने की टोन है या जो वॉल्यूम यूज करना है या जो वर्ड्स यूज करना है,
वो हमारे काउंसलर को प्रॉपरली जज होना चाहिए। और कभी कभी काउंसलर भी हमारी तरह बहुत हरीड भरीड में रहते हैं, उनको पता होता है कि चार पेशेंट्स हैं और बैठे हुए हैं, इन चारों को काउंसलिंग करनी है, एक के साथ तीन लोग हैं, एक के साथ चार लोग हैं, तो वो भी एक बहुत देखने वाली चीजें हैं। मेरा पर्सनल सजेशन है कि यदि आपके पास 50 पेशेंट की ओपीडी है और 15 या 20 सर्जरी कर रहे हैं, तो डेफिनेटली यू हैव टू मेक अ टू डिपार्टमेंट फॉर काउंसलिंग। मेरा मतलब पर्सनल है। अरोरा सर, आप क्या सोचते हैं इस बारे में? आई थिंक जो प्रीमियर प्रैक्टिस के लिए काउंसलिंग प्रॉबली इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, वेर यू कैन अपग्रेड टू योर पेशेंट, यू कैन टेल द बेनिफिट्स. तो काउंसलिंग हमारी एक तो बहुत बढ़िया प्रोफेशनल होनी चाहिए, काउंसलर की रेगुलर ट्रेनिंग होनी भी बहुत जरूरी है. बीच बीच में होते रहे, जो नए डेवलपमेंट्स आ रहे हैं, नए नए मॉडल आते, कई कंपनीज प्रोवाइड कर देती है हमें, फार्मा कंपनी, सर्जिकल कंपनी भी मॉडल्स लेके आती हैं, तो वो लेके आए. और अगर वॉल्यूम ज्यादा है तो आई थिंक इट शुड बी मोर देन वन, आपके दो या तीन हो सकते हैं, तो वो उस हिसाब से वॉल्यूम पे डिपेंड करेगा आपका. लेकिन उनकी काउंसलर भी सर आजकल कई तरह से हो रहे हैं कि कैटरेक्ट की काउंसलिंग है या रेटना की है, लैसिक लेजर की है, तीनों अलग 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 डिपार्टमेंट्स की अलग, अगर आपकी काउंसलिंग। स्पेशलिटी मल्टी स्पेशलिटी आपकी आई हॉस्पिटल है, तो जी उसमें हर ब्रांच जी के लिए, सर। जैसे ग्लोकोमा का, कैटरेक्ट का, दोनों का काउंसलिंग अलग हो जाएगा, वीआर का काउंसलिंग अलग हो जाएगा, एक पर्सन नहीं कर सकता. जी एंड सर। सेकंड, ओवरऑल जो बेसिक काउंसलिंग है वो सारे स्टाफ की होनी चाहिए, सबको पता होना चाहिए कैटरेक्ट क्या है, ग्लोकोमा क्या है, जो मोटी मोटी जी वो जानकारी सभी को होनी चाहिए. इट्स नॉट काउंसलर, कई बार वो जी आपसे पूछने लगते हैं, कई बार वो किसी और से बात कर लेते हैं, जी तो वो भी इम्पोर्टेंट आई थिंक. दैट्स गुड। धर्मेंद्र सर, आप कुछ कहना चाहते हैं? मैं इतना ही कहूंगा, कभी कभी पेशेंट और उसके पेशेंट कम अटेंडेंट ज्यादा गूगल से पढ़ के आ जाते हैं, उन लोगों को जी काउंसिल करना बड़ा डिफिकल्ट होता जी है। दे आस्क सच ए इडियोटिक क्वेश्चंस जो हमारे सर से ऊपर से उड़ते चले जाते हैं। हम उनसे कहते हैं, नमस्कार भाई साहब, आप हमसे ज्यादा जानते हैं, हाँ जितना जानते हैं हमने आपको बता दिया। जी. दैट इज ओनली हाँ द रेमेडी, बिकॉज दे कीप ऑन आई मीन डिलीवरिंग सो मेनी क्वेश्चंस एंड दे आर मोस्ट मोस्ट ऑफ द ना दे आर इररिलेवेंट क्वेश्चंस। जी सर, जी सर. यस, ये डोंट नो। गूगल बाबा तो उनको इतना बढ़िया डॉक्टर बना देता है कि सभी मेरे ख्याल से हम कभी नहीं बन पाएंगे। को थैंक यू सर। बना रहे हैं सर, वर्ल्ड इन क्लास माय बना रहे ओपिनियन वी शुड हैं. अवॉइड जी सर, सच काइंड ऑफ द पीपल, उन्हें कम से कम टाइम दें और छोटी बात करें जिससे कि वो सेटिस्फाइड होकर के चले जाए। ज्यादा जी इंटरेक्ट करेंगे तो दे बिकम मोर एरोगेंट एंड मोर क्वेश्चनेबल, बहुत क्वेश्चन करने जी लगते। सो इन माय ओपिनियन इट शुड बी प्रिसाइज। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। थैंक यू डॉक्टर अरुण, एंड थैंक यू नाउ डॉक्टर दिनेश, टू थैंक यू लास्ट अरुण, यू स्पीकर। हैव गिवन ए वंडरफुल प्रेजेंट। यहाँ पर तो सभी विद्वान लोग बैठे थैंक हुए, इतनी बढ़िया बढ़िया बातें बता रहे हैं। यू डॉक्टर अरोरा सर. हुए, डॉक्टर वाई हुए, आप हुए, अब मजा आ गया सुन करके। थैंक थैंक यू सर, एंड यू आई सर, थैंक यू सर. मुझे कॉल। एक वाकया याद है कि एक हाँ पेशेंट थे हमारे मित्र हैं डॉक्टर प्रशांत अलीगढ़ से, तो हाँ वहां यस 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 पे वो पेशेंट बड़े वीआईपी थे और बिल्कुल कुछ भी नहीं सुनना चाह रहे थे. तो फिर हुआ कि आपके पास गए तो बिल्कुल उन्होंने फेम्टो कराया था आपके पास जाके. अच्छा तो अच्छा अच्छा काउंसलिंग काउंसलिंग उस दिन मुझे मुझे ये था कि सर से मतलब आपसे जो है कि अगर डरना नहीं है ये डर लग रहा था कि पता नहीं ये पैसा देगा ही नहीं देगा, लेकिन आपने फेम्टो करा और बढ़िया वो पूरा पे करके गए थे आपके यहाँ से, तो बड़ा एक ये था हाँ, कि नहीं था सर। हाँ थैंक यू सो मच, थैंक यू फॉर सच ए काइंड वर्ड्स। नहीं, थैंक यू। थैंक यू सर, थैंक यू. एंड नाउ लास्ट स्पीकर डॉक्टर अंकित अग्रवाल, एंड ही विल स्पीक हाउ टू मेंटेन अ डिजिटल रिकॉर्ड। अंकित जो है एक यंग डायनेमिक ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट है और ही इज प्रैक्टिसिंग इन कृष्णा आई फाउंडेशन प्रयागराज, और बेसिकली ही इज अ फेको रिफ्रैक्टिव स्पेशलिस्ट। और आई वेलकम टू अंकित ऑन थैंक यू योर। सर. हाँ राइट, माय स्लाइड्स आर विजिबल. या अंकित। ओके, सो द टॉपिक व्हिच हैज बीन अलॉटेड टू मी इज हाउ टू मेंटेन आवर ओन डिजिटल रिकॉर्ड्स. सो अ लॉट हैज बीन टॉक्ड अबाउट ऑलरेडी बाय डॉक्टर झा सर ऑन दिस टॉपिक. सो लॉट लॉट ऑफ थिंग्स विल बी रिपीटेशन. सो आई विल ट्राई टू ऐड अ फ्यू पॉइंट्स व्हिच आई फाउंड व्हिच आई हैव जस्ट एडेड इन माय प्रेजेंटेशंस थिंकिंग दैट इफ दे कैन बी यूजफुल. So I have no financial interest in the software which I have mentioned here.
So why use EMR? That is the most important thing. The first and foremost, it is a paper-free system. Now, somebody who is having, say, 50 patients a day. So by law, we have to keep records of OPDs for multiple years now, and OTs for 7 to 10 years. Now, having a huge medical record department keeping records of all these patients is a very tedious job. So the EMR will store all these records online, and it will be very easy to regenerate the records for the old patients. Many times patient comes, saab, hum laye nahi, apna purana parcha ko kho gaya. Ab, now we are treating them for glaucoma. Now unke paas dawa hai, now unke paas purana OCT reports hai, now kitna field reports hai. तो वो पता ही नहीं चलता कि प्रोग्रेशन हुआ कि नहीं हुआ, क्या हुआ. तो ईएमआर से आप सब डेटा निकाल सकते हैं. एक और चीज, कई बार शर्म आ जाती है खुद के प्रिस्क्रिप्शन देखकर कि हमने क्या लिखा था, हम खुद नहीं पढ़ पा रहे. तो वो दवा दवा दुकान वाला क्या पढ़ेगा और क्या पकड़ाएगा. तो ईएमआर में सब कुछ प्रिंटेड रहता है कायदे से, तो कोई भी पढ़ सकता है, दे विल गेट द एग्जैक्ट मेडिसिन विच इज रिक्वायर्ड. बहुत सारा डेटा ऑटोमेटिक हो जाता है. जैसे एक बार डेमोग्राफिक एंट्री रिसेप्शन पे हो गई, तो ओटी में जैसे हम जब उसके ओटी नोट्स बना रहे हैं, तो उसमें डेमोग्राफिक डेटा अपने आप फीड हो गया, डिस्चार्ज समरी अपने आप डेमोग्राफिक डेटा फीड हो गया. तो ये सब चीजें इजी हो जाती हैं. कैशलेस ट्रीटमेंट वाली कंपनियां जो हैं, जो टीपीएस हैं एंड जैसे सीजीएचएस है, ईसीएचएस, ये भी प्रेफर करते हैं ईएमआर सॉफ्टवेयर बेस्ड डेटा को, बिकॉज वही पढ़ना आसान है एंड सारा वर्क फ्लो होता है. नो डेटा इज मिसिंग, बिकॉज वो ईएमआर सारे ज्यादातर कस्टमाइज होते हैं हिसाब से. What is required is already there. Slowly, NMC भी अब इसको push कर रहा है, and अभी अभी तो उन्होंने बीच में कुछ एक notification भी दिया था कि capital में लिखो. Now they are going to make it compulsorily कि for a certain amount of beds of hospitals, you have to have digital prescriptions. NABH तो EMR को हमेशा से ही encourage कर रहा है. Now two types of EMR, as sir has already told before, online and offline. सो ऑनलाइन में डेटा क्लाउड में स्टोर होता है. उसका जो बेनिफिट है वो ये है कि लॉस ऑफ डेटा ड्यू टू लोकल इश्यूज, हार्ड डिस्क क्रैश हो गई या फ्लडिंग हो गई आपके एरिया में, फायर हो गया, कुछ हो गया, उसके बाद लॉस ऑफ डेटा नहीं होगा. और एक और बेनिफिट ये है कि बस नेट कनेक्शन होना चाहिए, कहीं भी अपने डेटा को आप देख सकते हैं. इवन यू आर इन अ कॉन्फ्रेंस, आपका हॉस्पिटल चल रहा है, आप वहाँ बैठे बैठे देख सकते हैं कि आपके पेशेंट्स का क्या हो रहा है, कितने पेशेंट्स आए, कितने गए, कितना कलेक्शन हुआ, क्या ओसीटीज हुई वगैरह. ऑफलाइन में डेटा हमारे पास रहता है. बेनिफिट ये है कि आपका डेटा हैक होने के चांसेस कम है, डेटा सेलिंग के चांसेस कम है. बट उसका कॉन्स ये है कि लोकल में कुछ भी इशू हुआ, आपका कंप्यूटर चोरी हो गया, आपके सर्वर में वायरस आ गया, क्रैश हो गया, कुछ हो गया, तो वो डेटा चला जाएगा. और इसका बहुत बड़ा कॉन्स ये है कि आपके हॉस्पिटल से ही सिर्फ एक्सेस होगा, बाहर से आप उसको एक्सेस नहीं करते. नाउ जो हम लोग EMR यूज करते हैं, इट इज कॉल्ड नेत्रा क्लिनिक्स, अहमदाबाद बेस्ड एक कंपनी है, उसका है ये. So this is an offline EMR which I am using. So उसका जो पहला पेज होता है किसी भी EMR का, टिपिकल यही होता है इसी टाइप का, कि एक आपका यूजर नेम होता है और पासवर्ड होता है. सो यूजर नेम पासवर्ड आप मल्टीपल होते हैं एज पर द रिक्वायरमेंट. जैसे मेरे पास हैं, तो मेरे पास 4 यूजर पासवर्ड हैं, जिसमें देर आर 2 डॉक्टर्स, 1 रिसेप्शन एंड 1 ऑप्टोमेट्रिस्ट. एंड यू कैन हैव मल्टीपल डॉक्टर यूजर नेम्स एंड रिसेप्शन, एंड डिपेंडिंग ऑन द यूजर नेम यू कैन गिव देम परमिशंस कि जो हेड है, जो जो ऑर्गेनाइजेशन का हेड है, डायरेक्टर है या चीफ डॉक्टर है, उसके पास 100% परमिशंस हैं. जो ऑप्टोमेट्रिस्ट है, उसके पास परमिशन सिर्फ ऑप्टोमेट्री के डेटा को हैंडल करने का है. जो जो ओटी स्टाफ है, उसके पास परमिशन सिर्फ सर्जिकल डेटा को हैंडल करने का है. जो मेडिसिन स्टाफ है, उसके पास सिर्फ प्रिस्क्रिप्शन को हैंडल करने का है. नाउ एक बार जब आपने पासवर्ड यूजर नेम डाल दिया, तो ये पहला पेज आया. जस्ट सेकेंड. तो यहाँ पे हमारे पास एक न्यू पेशेंट ऐड करने का ऑप्शन है. जब हम न्यू पेशेंट पे ऐड करते हैं, तो हमारा पेशेंट डेमोग्राफिक डिटेल्स का डेटा आ जाता है, जिसके अंदर पेशेंट का नेम, एज, सेक्स, डेट ऑफ बर्थ, लोकेलिटी, अगर कहीं से रेफर हुआ है तो रेफरल, मोबाइल नंबर, ईमेल वगैरह डेटा हम भर सकते हैं. दिस ऑल डेटा इज यूजफुल, बिकॉज इसी से हम डेटा को बाद में रिकॉल कर सकते हैं, या पेशेंट बाद में हमारे पास फिर से आया, तो उसका डेटा हम उससे कुछ भी मांग सकते हैं. उसका फोन नंबर भी उसके पास अगर होगा, तो हम उससे रिकॉल कर सकते हैं. कई बार पेशेंट आता है, घर का नाम कुछ और है, ऑफिशियल नाम कुछ और है, वो हमें कुछ बताता है, तो वो नेम मैच नहीं करता. बट ये मोबाइल नंबर या अगर वो डेट बता दे किस दिन हम आए थे, तो उससे उसका पुराना डेटा निकल आएगा.
जब एक बार हमने पेशेंट ऐड कर दिया डेटा, तो पेशेंट का एक UHID यहाँ जनरेट हो गया पेशेंट आईडी के नाम से, पेशेंट का नाम आ गया, एज आ गई, कितना हमने उससे चार्जेस लिए हैं वो हम इसमें ऐड कर सकते हैं, और हम कौन इस पर्सन इस डेटा को भी एक्सेस कर रहा है वो यहाँ पे लिख के आता रहता है। यहाँ पे एक पूरा डायनेमिक लिस्ट होती है जो पूरे दिन के पेशेंट की लाइन से दिखाता है। द पेशेंट हु हैव नॉट बीन सीन वो ब्लू में रहता है, द पेशेंट हु इज बीइंग सीन जो हो चुका है देख चुके हैं वो रेड हो जाता है। अब यहाँ पे हम पेशेंट के ओपीडी मॉड्यूल में आ गए हैं जिसमें हम यहाँ पे कंप्लेंट्स से पेशेंट के डाल सकते हैं। कंप्लेंट्स के अंदर सब कुछ ऑटोमेटेड है, कंप्लेंट्स में ऑलमोस्ट 100 कंप्लेंट ऑलरेडी फीडेड हैं। फर्स्ट फ्यू वर्ड डालेंगे तो कंप्लेंट्स की लिस्ट अपनी आनी शुरू हो जाएगी एंड यू कैन फीड दैट। उसी तरह उसमें डायग्नोसिस है, फिर इन्वेस्टिगेशन आपको क्या क्या करानी है जैसे कि OCT, बी स्कैन वगैरह। इन्वेस्टिगेशन पहले यहाँ टाइप करेंगे, बाद में इन्वेस्टिगेशन की फाइंडिंग भी उसके आगे हम एडिट करके डाल सकते हैं। और एडवाइस हमने क्या क्या किया है उसको, नॉन मेडिकल एडवाइस जैसे कि हमने एडवाइस किया कि डोंट टेक बाथ फॉर अ फ्यू डेज फॉर कैटरेक्ट सर्जरी पेशेंट्स, या हमने वार्म कंप्रेसेस एडवाइस किया है, तो वो सब यहाँ हम डाल सकते हैं। देन यहाँ पे हम ग्लास का प्रिस्क्रिप्शन जो हमारा आया वो डाल सकते हैं, यहाँ पे मेडिकल प्रिस्क्रिप्शन हम डाल सकते हैं। तो ये सारी ये जो स्क्रीन दिख रही है ये दिस इज फ्रॉम द चीफ डॉक्टर पर्सपेक्टिव, जो हम सारा डेटा एडिट किया जा सकता है। जब हम अगर ऑप्टोमेट्रिस्ट होगा तो उसको सिर्फ इतना डेटा उसको मिलेगा, बाकी डेटा उसके पास नहीं आएगा, उसको दिखेगा सब चीजें लेकिन उसको एडिट करने का ऑप्शन नहीं रहेगा, सिर्फ यहीं पे रहेगा। वैसे ही अगर कोई जो मेडिकल शॉप वाला है उसको सिर्फ इतना डेटा दिखेगा कि ये हमको प्रिस्क्राइब करना है। नेक्स्ट हम आते हैं हमारा ए स्कैन। जैसे कैटरेक्ट पेशेंट आया, आपने ए स्कैन किया, आप ए स्कैन डेटा इसी के अंदर भर दीजिए सारा जो भी आपके ए स्कैन से आया है। फिर काउंटर पे जब हमारी बिलिंग होती है, ए स्कैन प्रोसीजर्स हैं, OCT करा रहे हैं आप, बी स्कैन करा रहे हैं, कुछ भी करा रहे हैं, तो उसकी बिलिंग का यहाँ पे डेटा आप अमाउंट अपने आप मास्टर में जाके फीड कर सकते हैं। फिर आप यहाँ से सेट करके आप इसमें ऐड कर दीजिए, आपकी रिसीप्ट प्रिंट आउट निकल आएगी विच विल बी एज पर द UHID एंड रिसीप्ट नंबर बोथ। फिर इसके अंदर हम इमेज मॉड्यूल है जिसमें जाके हम आपके जो ड्राइंग इमेज है वो बना सकते हैं। जैसे आपको कॉर्निया पे एक फॉरेन बॉडी दिख रही है, आपने यहाँ पे आई सेलेक्ट कर ली, पेन से कॉर्निया फॉरेन बॉडी बना ली कि यहाँ पे फॉरेन बॉडी जिसको आपने रिमूव किया है। दिस इज इम्पॉर्टेंट फर्दर जब आपका पेशेंट नेक्स्ट विजिट पे आएगा, अगर वहाँ पे आपको कोई अल्सर दिख रहा है या कोई कॉर्निया डिफेक्ट दिख रहा है तो आप उससे पहचान सकते हैं। फिर हम सर्जरी मॉड्यूल पे आते हैं। यहाँ पे आप स्केड्यूल सर्जरी में पेशेंट्स का आप एक सर्जिकल चार्ट बना सकते हैं कि इस दिन सर्जरी होनी है, ये होनी है। दिस इज इम्पॉर्टेंट बिकॉज कई बार ये होता है, हमारे साथ तो हो चुका है कि हम सर्जरी करने बैठे हैं, पता चला उसमें पेशेंट फाइल लेके आ रहा है कि हमको तो आज सर्जरी शेड्यूल की गई थी, हमें पता भी नहीं है, पता चला 15 दिन पहले आया था तो उसने बोला था कि हम इस दिन आएंगे सर्जरी करा। तो यहाँ पे जब आप ऐड कर देते हैं तो आपके पास ऑटोमेटिकली उस दिन की लिस्ट में सर्जरी ये दिखने शुरू हो जाती है कि ये सर्जरीज आपके पोस्टेड हैं एंड उसमें फोन नंबर वगैरह सब रहता है, तो यू कैन कॉल द पेशेंट अगेन। जब एक बार सर्जरी हो जाती है तो यहाँ पे सर्जरी रिकॉर्ड बना देते हैं जिसके अंदर हम सब डिटेल्स डाल देते हैं और साथ में OT नोट्स भी इसमें आ जाते हैं। यहाँ प्रोसीजर नोट्स आ जाते हैं इस जगह पे और बाकी डिटेल्स सारी वही है जो सर्जिकल शेड्यूलिंग रिकॉर्ड था हमारा। देन ये हमारा बिलिंग रजिस्टर है। नाउ वी हैव कम टू द रिकॉर्ड्स। एक बार हमने सब पेशेंट देख लिए तो हम यहाँ रिकॉर्ड रजिस्टर में जा सकते हैं। यहाँ पे हम आज के दिन का कितनी बिलिंग हुई किस पेशेंट की, कितना अमाउंट रिसीव किया गया, क्या क्या सर्विसेज हुई थी, कंसल्टेशन, OCT, बी स्कैन एक्सेट्रा, वो सारे डिटेल्स यहाँ पे आ जाएंगी। एट द एंड ऑफ द डे हमें कितना कैश रिसीव हुआ, UPI से हुआ, क्रेडिट कार्ड से हुआ, चेक से हुआ, कार्ड से हुआ, कैसे हुआ, वो हमें यहाँ पे दिख जाएगा। वी कैन चेक द वीकली, मंथली एंड ईयरली एज वेल एज द फाइनेंशियल ईयर डेटा हियर। सो दिस इज इम्पॉर्टेंट टू नोट द प्रोग्रेस कि हम लोग कितना हमारा प्रोग्रेशन बढ़ रहा है, आर वी मूविंग टूवर्ड्स द प्रीमियम प्रैक्टिस, क्या हम पेशेंट्स लूज कर रहे हैं। कई बार हमें लगता है यार पेशेंट्स बहुत कम आ रहे हैं, लेकिन फिर जब हम इसे पिछले साल के सेम मौसम से कंपेयर करते हैं तो लगता है हाँ ठीक तो है, इतने ही पेशेंट आते थे। जून जुलाई में ऑपरेशन कम होते हैं नॉर्थ इंडिया में, तो हम लोग को आदत होती है मार्च में खूब सारे ऑपरेशन किए रहते हैं, फिर एकदम से जून में ऑपरेशन कम होता लगता है पेशेंट से कम क्या आते हो गए, फिर लास्ट ईयर के जून से कंपेयर कर सकते हैं। बिलिंग रजिस्टर के अलावा पेशेंट विजिट रजिस्टर भी है हमारे पास, उसमें पेशेंट का डेमोग्राफिक डेटा आता है, कितनी बार उस पेशेंट ने विजिट किया है सब आता है। पेशेंट कॉन्टैक्ट रजिस्टर है जिसके अंदर पेशेंट का सिर्फ सिटी एंड मोबाइल नंबर लिखकर आएगा। दिस इज इम्पॉर्टेंट जिसको हम अपने काउंसलर को दे सकते हैं या अपने PR टीम को दे सकते हैं कि इन पेशेंट्स को आप फोन करके उनसे फीडबैक ले सकते हो कि आप यहाँ पे आए क्या दिक्कत थी,
क्योंकि हर पेशेंट गूगल पे रिव्यू नहीं देगा, तो आपको अगर अपने आपको इम्प्रूव करना है तो पेशेंट का रिव्यू इज वेरी इंपॉर्टेंट। आप इनको फोन करें, इनसे पूछें, पेशेंट के पास टाइम नहीं है कोई बात नहीं, बाद में फोन करिए पूछिए, तो आपको पता चलेगा कि कहाँ पे दिक्कत है। जैसे जो पेशेंट आपसे खुश है वो भी आपको कुछ ना कुछ क्रिटिकल एनालिसिस बता के जाएगा कि सर बहुत अच्छा लगा लेकिन ये दिक्कत थी, तो उसको आपको इम्प्रूव करना है। फिर आपको ये भी एक ट्रीटमेंट्स बिल्ड है कि आपने जो प्रोसीजर्स किए हैं उसका क्या क्या बिलिंग हुई, वो ऑप्शन दिखा देगा। आपने कोई सर्टिफिकेट जनरेट किए हैं, मेडिकल सर्टिफिकेट जनरेट किए, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट जनरेट किए हैं, तो वो दिखा देगा। सर्जरी शेड्यूलर यहाँ पे है, सर्जरी जो हो चुकी है वहाँ पे है, और एक डिस्चार्ज कार्ड जो आपने बनाए हैं वो यहाँ पे सब ऐड हो जाता है। फिर हमारे पास क्लिनिक का फाइनेंशियल ट्रेंड है कि जैन महीने में इतना रेवेन्यू आया, फेब में इतना आया, मार्च में, और इस तरह करते करते हर महीने का फाइनेंशियल ट्रेंड आ जाता है। वीक वाइज भी होता है कि मंथ मंडे से लेकर संडे तक आपका पर डे रेवेन्यू कितना था, आपका ईयर वाइज रेवेन्यू भी है, सारे ऑप्शंस हैं हमारे पास फाइनेंशियल ईयर तक के। फाइनेंशियल ट्रेंड के तहत सर्जरी ट्रेंड भी है कि हमारी कितनी सर्जरीज किस दिन होती हैं, किस महीने में ज्यादा होती हैं, पूरे साल का डेटा हम इससे एक निकाल सकते हैं, विच इज इम्पोर्टेंट बिकॉज टू प्लान। जैसे जनवरी में सर्जरी इस साल बहुत ज्यादा हुआ तो कम हुई, लेकिन फरवरी में उस हिसाब से बढ़ जाएगी हम उम्मीद करते हैं ऐसा, तो हम ये प्लान कर सकते हैं कि हाँ ठीक है हमें इस टाइम के लिए अगर हो सके तो अपने लोकम पे एक दो हॉस्पिटल स्टाफ को बढ़ाना पड़ेगा टू असिस्ट इन सर्जरीज, और अपनी एक अगर एक्स्ट्रा फेको मशीन रेडी रखनी है फॉर एनी इमरजेंसी की, अगर ज्यादा पेशेंट्स हैं तो हम दो मशीन लगा दें ताकि टाइम बचे एंड ऑल। नाउ हाउ दिस हेल्प्स, मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो अभी तक समरी है, इट अलाउज फॉर इजी रिकलेक्शन, जो हमारा डेटा पुराना है वो आ सकता है। हमारे काउंसलिंग डिसीजंस को ईएमआर बहुत इन्फ्लुएंस कर सकता है। पेशेंट हमारे पास 10 साल से पेशेंट है, पुराना रिकॉर्ड कुछ नहीं आया, एक बार में आया कहा हमको सर मोतियाबिंद है। अब पेशेंट इज अ वेरी गुड पेइंग पेशेंट, हमें पता है कि वो पे करेगा, तो टेंडेंसी होगी कि हाँ ठीक है ट्राइफोकल लगा लो या गो फॉर अ प्रीमियम आईवेल। बट जब हम रिकॉर्ड्स चेक करते हैं, अब मैच्योर कैटरेक्ट है हमें फंडस नहीं दिख रहा, बट हम रिकॉर्ड्स चेक करते हैं हमें देखते हैं अरे इसको तो 0.8 सीडीआर कपिंग थी, तो हमारा वहीं पर डिसीजन चेंज होगा कि यार इतना ग्लॉकोमा है, पता नहीं अभी क्या कंडीशन होगी, व्हाई नॉट गो फॉर अ मोनोफोकल, एंड पेशेंट को पहले से ही जीवीपी बताना है उस टाइम पर कि आपका पहले ये था, अभी क्या कंडीशन अंदर पता नहीं, हो सकता है टोटल लॉस हो चुका हो, विल सी आफ्टर द सर्जरी। प्रीवियस रिकॉर्ड कैन बी एक्सेस्ड एंड रिप्रिंटेड एंड गिवन टू द पेशेंट इफ रिक्वायर्ड। कई बार होता है कि पेशेंट हमारे पास बहुत साल से पेशेंट है, हमारे पास रिकॉर्ड्स हैं, पेशेंट का रिकॉर्ड्स कहीं खो गए हैं या कुछ है, नाउ ही इज गोइंग टू सम सेंटर फॉर अ सर्जरी विच वी डोंट हैव सर्जरी अवेलेबल, कैटोप्लास्टी हो रही है हमारे पास नहीं होती, कहीं वो जा रहा है, तो हम उसको पुराने रिकॉर्ड्स अपने पास से फिर से एक्सेस करके रिप्रिंट करके दे सकते हैं। ऐसे पेशेंट को भी एक अच्छा लगता है कि हाँ ठीक है हम यहाँ आए तो हमें हमारा काम हुआ, हमारा रिकॉर्ड्स हमें मिल गया सारा, और ये हो गया। किसी भी ये मेडिकल रिकॉर्ड सिस्टम की तरह इसको भी मेंटेन करना पड़ता है, तो इसलिए इट इज रिकमेंडेड कि एक महीने में मेडिकल रिकॉर्ड डिपार्टमेंट्स की एक मीटिंग हो जिसमें आपके ईएमआर में से ही रैंडम डेटा चूज करके वो देखें कि सब ईएमआर ठीक से फिल हो रहा है कि नहीं, बिकॉज यू आर डिपेंडेंट अपॉन योर स्टाफ कि वो ईएमआर डेटा ठीक से फीड करे, तो आपको देखना है कि वो सारा डेटा जो भी एक एसेंशियल डेटा है वो इसमें फीड हो रहा है कि नहीं हो रहा है। वेरी इंपॉर्टेंट कि पेशेंट का यूएचआईडी बार बार जनरेट ना हो, जैसे एक बार यूएचआईडी बन गया पेशेंट को आप थोड़ा सा प्रेस कीजिए कि ये बताइए आप किस दिन आए थे, अगर नहीं बता पा रहा है ट्राई टू सर्च एज लॉन्ग एज पॉसिबल, इससे पेशेंट का एक डेटा स्ट्रीम बना रहेगा। अदरवाइज क्या होता है एक ही पेशेंट के पांच पांच यूएचआईडी बने चले जा रहे हैं एंड वी कैन नेवर फाइंड आउट कि सेम पेशेंट है कि अलग है। दैट्स इट, थैंक यू। थैंक यू अंकित, सच अ नाइस प्रेजेंटेशन। हम लोग खुद समझते हैं कि ईएमआर सॉफ्टवेयर एक बहुत यूजफुल है। सबसे बड़ी बात यह है कि हम एनालिसिस कर सकते हैं कि कितने पेशेंट्स हमारे पास आए, नंबर ऑफ पेशेंट्स कैसे इंक्रीज हुए, नंबर ऑफ रेवेन्यू कैसे इंक्रीज हुआ, कहाँ पे हमारे एक्सपेंसेस ज़्यादा हो रहे हैं, कहाँ पे हमारे कंज्यूमेबल्स ज़्यादा यूज़ हो रहे हैं, ओटी के हम कंज्यूमेबल्स फीड करते हैं तो पता चलता है कि वेस्ट कहाँ जा रहा है, एक्सपायरी हमारे डेड स्टॉक तो हमारा कहीं पे कलेक्ट नहीं हो रहा। ये एक छोटी छोटी सी चीज़ें हैं, बेसिकली ये इग्नोर होती जाती हैं। हम सोचते हैं कि नहीं यार इतनी दवाइयाँ रखी हैं थोड़ी तो एक्सपायर होंगी, पर इट्स नॉट लाइक दैट। ओटी का हमारा सारा मैनेजमेंट, हमारे पास लेंस का स्टॉक, एवरीथिंग जो है वो हमारे जो ईएमआर के सेंट्रल स्टोर में है वो हमको पता चलती है। तो ये एक आज के टाइम में बहुत ज़रूरी नीड है और इसको हमें डेफिनेटली करना चाहिए।
थैंक यू अंकित। एंड सर कुछ आप हाईलाइट करेंगे सर? अरोरा सर बेसिकली मैं जो है ये डिजिटल रिकॉर्डिंग या जो ये सॉफ्टवेयर है आई एम यूजिंग दिस 2002 सो ऑलमोस्ट नाउ 22 इयर्स हैज पास आई एम यूजिंग द सेम सॉफ्टवेयर दे कीप ऑन अपग्रेडिंग एंड वी आर गेटिंग द लेटेस्ट वन जो मुझे सबसे से लगा एक तो वर्क फ्लो बहुत आपका ईजी है दैट मीन्स आपका हर जगह रिकॉर्ड है आपका कहाँ पर पेशेंट है कहाँ उसके साथ हो रहा है कितना टाइम वेट कर रहा है कौन से कितने पेशेंट ओपीडी में वेट कर रहे हैं कितने ऑप्टोमेटिस्ट के पास हैं कितने हमारे पास आ रहे हैं सेकंड उसकी पुरानी हिस्ट्री सारी आपके सामने होती है क्या मेडिसिन दी थी लास्ट टाइम हर बार पेशेंट पर्चा नहीं लाएगा मे बी आपके 3 ईयर्स आ रहा है और खासतौर से हमारे जैसे लेजिक के पेशेंट आ गए अब 5 साल बाद आए उस समय क्या नंबर था क्या नहीं था तो हमारे 1 सेकंड में रिकॉर्ड निकल के आ जाता है सामने बजाय उसके पर्चे निकलवाएं ढूंढने तो वो चीज़ें बहुत ही हेल्पफुल है और कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाती है सो रिकॉर्ड कीपिंग इज वेरी इजी एंड रिट्रीवल इज वेरी इजी आपको पेशेंट का अगर नाम पता है सरनेम पता है उसका एड्रेस पता है या मोबाइल या कोई भी चीज़ हो इन चीज़ों से हम लोग सर्च कर सकते हैं हमारे पास अगर मोबाइल नंबर भी उसका रिकॉर्डेड है तो वो भी सर्च करने में हेल्प कर जाता है तो पेशेंट को सर्च करना बड़ा ईजी है एंड उसका पूरा रिकॉर्ड हमारे पास हमारे सामने जाता है वी कैन जस्ट ओपन कंप्लीट हिस्ट्री तो उसमें जितनी डिस्से उसने विजिट की थी सारे में क्या क्या हमने करा क्या नहीं करा तो एक जो कहते हैं कि सिस्टम बन जाता है और एक कंटिन्यूटी बनी रहती है नहीं तो पेशेंट हमारे लिए नए पेशेंट हो जाता है जो 2 साल बाद आया इसमें आपकी कंटिन्यूटी बनी रहती है एंड आपको बेड मैनेज करना बेटर होता है थर्ड क्या है कि जैसे आपने बताया कि भाई एक तो इन्वेंट्री हमारी मेंटेन कर सकते हैं हम लोग कौन कौन से लेंस हमारे पास है कौन से नहीं है क्या चीज़ें वो सारी हमारे पास पता रहती है आपने भी कोई लेंस कर लिया फिर आपको ऊपर जाकर देखना पड़ता है या अपनी ओटी में जाकर चेक करना पड़ता है तो ऑलरेडी अगर आपके कंप्यूटर में है तो यू कैन सी ये लेंस हमारे पास ऑलरेडी स्टॉक में है और ये नहीं है तो वो आपको ईजी हो जाती है। सेकेंड क्या है अगर आपने कोई पेपर लिखना है कोई रिसर्च वर्क करना है तो उसमें डाटा आपको बड़े आराम से मिल जाता है सपोज मैंने कहा कि मैं यूवीआईटिस के पेशेंट देखना चाहता हूँ तो अपने डायग्नोसिस में यूवीआईटिस पर आपके सारे यूवीआईटिस के पेशेंट निकल के आ गए तो इस तरह से हम लोग किसी की भी चीज़ को किसी सिम्टम को लेकर किसी चीज़ को लेकर डाटा अगर निकालना चाहें तो वो भी हमारे लिए बड़ा ईजी हो जाता है तो आई थिंक ये सारी चीज़ें मिलकर काफ़ी हेल्पफुल करती है और आई थिंक जैसे हम लोग ऑनलाइन ऑफलाइन की बात कर रहे हैं तो दोनों चीज़ों के अपने एडवांटेज है ऑनलाइन का एडवांटेज ये है कि आप घर बैठ के भी एक्सेस कर सकते हो आपको स्पेयर टाइम है आप उसको चेक कर सकते हो ऑफलाइन का एडवांटेज ये है कि आपकी सेफ्टी थोड़ी ज़्यादा है लेकिन उसको सेफ रखना उसका जो बैकअप है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है कई बार क्या होता है कि आपने इतना सारा कर लिया मेरे पास 1 लाख से ऊपर का डाटा है अगर कहीं वो खो गया या मिस हो गया या कंप्यूटर क्रैश कर गया या आपका मेन सर्वर क्रैश कर गया तो प्रॉब्लम हो सकती है तो उसका टाइम टू टाइम बैकअप लेना भी बड़ा इंपॉर्टेंट है ऑनलाइन में तो बैकअप होता रहता है पर ऑफलाइन में आई थिंक बैकअप लेना ही बड़ा इंपॉर्टेंट है तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं पर इट्स ए मस्ट आज की डेट में इसके बिना आप नहीं कर सकते राइट थैंक यू धर्मेंद्र सर आप कुछ कहना चाहेंगे आप म्यूट हैं धर्मेंद्र सर मुझे लगता है शायद उनके कनेक्शन में एक और टॉपिक था एक और चीज थी कि कॉस्ट फॉर ईएमआर बेसिकली ईएमआर का कॉस्ट डिपेंड करता है कि आपका वेंडर कौन सा है आप कितने यूजेस ले रहे हैं आप ऑनलाइन ले रहे हैं क्लाउड बेस्ड ले रहे हैं या ऑफलाइन ले रहे हैं बहुत सारा डिफरेंट डिफरेंट है और अभी अभी रिसेंटली कुछ सॉफ्टवेयर कंपनी हैं जैसे जो मैं भी यूज़ कर रहा हूँ दे आर इंटीग्रेटेड विथ व्हाट्सअप एपीआई तो हम लोग अब डायरेक्ट व्हाट्सअप पर एपीआई के थ्रू उनको हम मैसेज कर रहे हैं उनका अपॉइंटमेंट का शेड्यूल होता है उनके ओटी का शेड्यूल होता है दे ऑल रिमाइंडर उनके उनके व्हाट्सअप पर जाते हैं एज द पेशेंट अराइव्ड तो उनका जो ओपीडी का बिल है उनका रिसिप्ट है एंड ओपीडी प्रिस्क्रिप्शन दे ऑल आर सेंड थ्रू द व्हाट्सएप एपीआई तो ये भी एक बहुत अच्छा इंटीग्रेशन हो गया और उसका सबसे बड़ा फायदा है कि हमारी कॉस्ट बचती है जो हम ईएमआर सॉफ्टवेयर से प्रिंट आउट निकालते हैं फिर उसे फाइल में कवर करते हैं वो चीज़ें करते हैं तो उसकी भी एक कॉस्ट फैक्टर बचता है सो दैट इज ऑल्सो अ वेरी गुड जो कि आजकल कई सॉफ्टवेयर्स में आ रहे हैं और दे आर नॉट सो मच कॉस्टली बहुत इकोनॉमिकली भी है सर जो मैं यूज कर रहा हूँ दिस इज कॉस्टिंग अस ₹50,000 फॉर 5 इयर्स दैट इज द इम्पोर्टेंट बेसिकली वी हैव टू सर्च आउट एंड वी हैव टू फाइंड आउट द विच सॉफ्टवेयर की कॉस्ट कम है किसकी ज्यादा है क्योंकि हम लोग को पता नहीं है गिने चुने जो 7-8 वेंडर हैं हम वहीं पे घूम जाते हैं और वहीं पे घूम जाते हैं तो हमें कॉस्ट बहुत ज्यादा वेरी करती है तो वो भी एक है और दूसरा जब भी हम कोई सॉफ्टवेयर बाय करें या कुछ करें डेफिनेटली
जो जितेंद्र भाई सर ने बोला था कि अपने सीनियर से जरूर कंसल्ट करें, क्योंकि कभी कभी हमें ये पता ही नहीं होता। मुझे ये बिल्कुल नहीं पता होगा कि अरोरा सर जो सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं उसका कितना पे कर रहे हैं। अब वो मेरे पास आया और मेरे को बोले सर अरोरा साहब हमारा सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं डॉक्टर अरोरा, और वो तो आपके लिए 2 लैक्स का है, इसमें वी विल गिव यू अ 10% डिस्काउंट और समथिंग लाइक दैट। और बाद में पता चला कि सर के पास तो वो 1 लैक में दे रहे हैं पैकेज। तो ये भी एक बहुत बड़ा है, और चूंकि आप एक सॉफ्टवेयर यूज करते हैं तो उससे 5 ईयर्स 10 ईयर्स का यदि निगोशिएशन करते हैं तो वो कॉस्ट भी और कम आती है। विद दिस डॉक्टर केन, डॉक्टर जी सर, केन, जी सर आप एक काम कर सकते फॉर द बेनिफिट ऑफ द व्यूअर्स, क्या आप एक लिस्ट निकाल दें कि जी आर द कंपनीज विच आर सेलिंग ऑनलाइन एंड ऑफलाइन एंड जी दिस कॉस्ट एंड कॉस्ट दिस मच एंड दे चार्ज दिस मच ऑफ मेंटेनेंस कॉस्ट एंड ईयरली कॉस्ट, जिसमें कि सेलेक्ट कर अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से सेलेक्ट कर लेगा तो वो ज्यादा बेटर रहेगा, बजाय हम दो तीन फॉर्म देखने के। कैन यू डू दैट? बिल्कुल सर बिल्कुल। मैं एक मैसेज रन कराता हूँ जिसमें कंपनी के नाम होंगे अलोंग विद दिस प्राइसेस, और इसको दो सेगमेंट हाँ डिवाइड कर देते हैं कि एक ऑनलाइन और एक हाँ ऑफलाइन। जिससे क्या होगा जो जो कि यूजर्स जो होंगे वो बार्गेन नहीं किए जा सकते कि आपको 1 लाख का दे रहे हैं और डॉक्टर अरोड़ा को फ्री में ही दे रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। ये ये भी दूसरा कर सकते हैं कि जैसे हम जो खास तौर से 1 और 2 प्रैक्टिस वाले प्रैक्टिस डॉक्टर वाले प्रैक्टिस सर प्रैक्टिसेज हैं, तो अभी बहुत ज़्यादा ऑटोमेटेड नहीं हुई है कई जगह पर, तो हम क्या हम UPSOS के बैनर के अंडर उनसे नेगोशिएट कर सकते हैं कि हम कम से कम 5-6 रो तो खरीदेंगे ही, रेट्स कम करो एंड अदर्स कैन तो ऑल्सो ज्वाइन, 5 लोग आ जाए एक साथ। आप इसके लिए हमारे प्रेसिडेंट एंड सेक्रेटरी का आप कांटेक्ट कर लें, आई थिंक दे विल हेल्पफुल इन दिस रिगार्ड। वो थोड़ा कर सकते हैं उसको, यदि प्रेसिडेंट सर और मैडम दोनों इस चीज पे एग्री रहते हैं। उसमें कभी कभी ये हो जाता है, हाँ बहुत लोग ये कहते हैं कि इन्होंने पर्सनल इनका इंटरेक्शन कुछ होगा इसीलिए एक वेंडर को फाइनल कर लिया है, वो भी नहीं एक नहीं थोड़ा। एक वेंडर को सभी सभी डाउट जितने भी हैं। एक्चुअली में ऑलरेडी ऑप्शन को सचेटी ने खरीदी सेम एक्सरसाइज, वहां पे यही जो ब्रिजेश कह रहे हैं कि पर्सनल वाली चीज आ गई, तो अब किसको रिकमेंड करें, एक को रिकमेंड करें या नहीं, आई सबको डोंट करें? मीन दैट पर्सनल वाली नहीं, उसमें तो मार्केट में तो बहुत से हैं, सर्च आउट द प्राइस आई एम इन द लिस्ट 10 वाला लिस्टिंग, चीज सेलेक्ट कर लीजिए प्राइस जो अच्छे हैं। वो सबसे सेफ है, प्राइस कलेक्ट कर लिया फिर आप खुद से चूज कर वाली सकते हो चीज हो कौन सा सकती है, चाहिए। उसमें उनको भी बेनिफिट है कि बल्क में कस्टमर मिल रहे हैं और हाँ उनको भी ये अच्छा कर रेट। सकते हैं सर, ये कर सकते हैं। मीनवाइल आई विल प्रिपेयर द लिस्ट एंड मुझे लगता है काफी टाइम हो गया, लंच टाइम भी निकल रहा है, तो वी थैंक यू कंक्लूड सो मच। द सेशन एंड वी थैंक यू टू विनोद अरोरा सर, डॉक्टर धर्मेंद्र सर एंड डेफिनेटली अंकित एंड ऑल आर स्पीकर्स ऑन बिहाफ ऑफ यूपी ऑफ्थेल्मिक सोसाइटी, एंड सच अ वंडरफुल टॉक, और हम लोग को बहुत कुछ सीखने मिलता है आप लोगों से, और हम आप लोगों से रिक्वेस्ट करेंगे कि ऐसे ही हम लोग को ट्रेन करते रहे। थैंक यू सर, थैंक यू सो अरे मच। आप लोग, आप जी यंग जनरेशन, आप हम लोगों को ट्रेन कर रहे हैं आप। सर हमारे टाइम में तो कोई भी नहीं लिखने का काम चलता था, टू नहीं दिस काइंड ऑफ वर्क्स। आई थिंक इट्स ए सो म्यूचुअल वन। म्यूचुअल एग्री एग्री बॉस, डेफिनेटली दिस इज म्यूचुअल, और हमारे सबसे यंगेस्ट तो अंकित हैं, इज अ वेरी डायनेमिक फिगर प्रैक्टिस। थैंक्स अ लॉट थैंक यू अंकित। ओके सर, थैंक यू सो मच फॉर बाय गिविंग मी टाइम एंड वैल्यूएबल कमेंट्स ऑल्सो। थैंक यू सर, थैंक यू सो मच। बाय। There or not? Vidra.